Good afternoon, everyone. A warm welcome to all our honorable guests and our esteemed chief guest, Major General Shahid Nazir Hilal-e-Imtiaz Military, on behalf of Badr Expo Solutions and DALFA. My name is Quratul-Ain Shah, and I'm deeply honored to be your host for this auspicious occasion. Yesterday, we marked the third edition of the DALFA Cattle Show, an event celebrating the realms of dairy, agriculture, livestock, fisheries, and advanced technologies. This year, we are again proud to host the DALFA Seminar, a platform dedicated to exploring crucial aspects of farming landscape. Our agenda for the day encapsulates the essence of DALFA, with sessions lined up for our esteemed audience. We will delve into the realm of finance and investment opportunities for farmers, exploring avenues that empower and uplift those at the forefront of agricultural innovation. Following that, our attention will shift to a panel discussion on modern trends in agriculture, livestock, fisheries, and pet farming, alongside the myriad issues that accompany such advancements. Through collaborative dialogue and shared insights, we aim to navigate the ever-evolving landscape of agricultural practices, ensuring sustainability and growth for generations to come. Our panel discussion session will be moderated by Rana Mohammad Awais Khan, Chairman, National Alliance for Safe Food. But before we dive into our discussions, let's set the tone with Quranic Tilawat, invoking blessings for our journey ahead. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُمْ مِمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ جو چیزیں ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنائیں ان میں سے ہم نے ان کے لیے مویشی پیدا کر دیے اور یہ ان کے مالک ہیں اور ان کو ان کے قابو میں کر دیا تو کوئی تو ان میں سے ان کی سواری ہے اور کسی کو یہ کھاتے ہیں اور ان میں ان کے لیے اور فائدے اور پینے کی چیزیں ہیں تو کیا یہ شکر نہیں کرتے؟ صدق اللہ العظیم. To commence our proceedings, Mr. Khizr Parvez, CEO Sindh Enterprise Development Fund, will deliver key aspects of roles and achievements of SEDF. بسم اللہ الرحمن الرحیم. I would like to thank you for inviting me to share my views on this occasion. I would like to thank Honorable Chief Guest, Major General Shahid Nazir Hilal-e-Imtiaz, the management of DALFA Zuhair Nasir, all the dignitaries, ladies and gentlemen, Assalamu Alaikum. I am here to represent Sindh Enterprise Development Fund, Investment Department, Government of Sindh, which has been established with a broad-based responsibility of promotion of investment in all sectors of the economy. The department acts as a focal point of contact for prospective local and foreign investors and to facilitate speedy materialization of projects within the province of Sindh. Sindh Enterprise Development Fund was established in 2011 by the government of Sindh to support entrepreneurs and SMEs in the province of Sindh. We promote and prioritize all sectors apart from real estate, kyunki hamare yahan real estate mein sabse zyada kaam hota hai, baki jo agri sector hai aur dusri cheezein usko neglect kiya jata hai. To SEDF works in livestock, dairies and fisheries, poultry, mining, women entrepreneurship pe humne bahut zyada kaam kiya hai aur iske alawa innovation and technology, as you know, is the name of the game. We provide two kind of facilities. Do tarah ki facilities hum provide karte hain. Is pe main aap logo ki tawajjuh chahunga. We provide technical and financial assistance. Sir, technical assistance, if anybody wants to come and invest in the province of Sindh, we provide them the support with the support of feasibility studies and business plans.
لائزن وتھ ڈفرنٹ گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ، کیونکہ آپ کو پتا ہے کوئی بھی بندہ انویسٹ کرنے آتا ہے تو اس کو ایک سے دوسرے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ جاتے ہوئے کافی ٹائم لگ جاتا ہے، تو ہم ایک ون اسٹاپ شاپ ہیں، فوکل پوائنٹ ہیں کسی بھی انویسٹر کے لیے جو سندھ میں انویسٹمنٹ کرے گا، کہ ہم ڈفرنٹ گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سے لائز کروائیں گے اس کو. اس کے علاوہ فائنینشیل اسسٹنس ہم پرووائڈ کرتے ہیں. وی ہیو کولیبریٹڈ وتھ آل دا میجر بینکس ان پاکستان، وی آر پارٹنرز وتھ اسٹیٹ بینک از ویل، اینڈ واٹ وی ڈو از جو بھی پروجیکٹ لگائے گا سندھ کے اندر، اس پہ ہم 70-30 ڈیٹ ٹو ایکویٹی ریشو کے بیس کے اوپر اس کو فائنینسنگ پرووائڈ کریں گے بینک پہ، بینک سے. اور اس کرنٹ کلائمیٹ کے اندر جہاں پہ آپ کے انٹرسٹ ریٹ کافی زیادہ بڑھے ہوئے ہیں، ایس سی ڈی ایف انویسٹمنٹ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ کائبور کو سبسیڈائز کرتا ہے فار اے پیریڈ آف 3 ایئرز. تو جو بندہ اگر لون لے گا بینک سے تو اس کو صرف پرنسپل واپس کرنا پڑے گا، انٹرسٹ کا گورنمنٹ آف سندھ بیئر کرتی ہے تھرو ایس سی ڈی ایف. سو دیز آر دا کائنڈ آف فیسلٹیز وچ وی آر پرووائڈنگ ٹو دا اینڈ یوزر. اس طرح کی اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جو ہم نے انٹروڈیوس کی ہیں. وی ہیو پارٹنرڈ ود انٹرنیشنل آرگنائزیشنز لائک یونیڈو، یو ایس اے آئی ڈی اینڈ ادرس ٹو پرووائڈ فیسلیٹیٹ انویسٹمنٹ. سر، لائف اسٹاک اور ڈیری ایک ایسا سیکٹر ہے. پاکستان از دا 3rd largest ڈیری ملک پروڈیوسر ان دا ورلڈ. انڈیا نمبر 1 پہ ہے اور نیوزی لینڈ 8ویں 9ویں نمبر پہ آتا ہے. میں ابھی تھوڑے عرصے پہلے ایک ڈاکیومنٹری پڑھ رہا تھا، تو 2022 کے اندر نیوزی لینڈ، جس کی پاپولیشن میئرلی 5 ملین ہے، اس نے تقریباً $13.7 بلین کی صرف ملک کی ایکسپورٹ کی ہے سر، اور پاکستان تو تیسرے نمبر پہ ہے. ریزن، آئی ووڈ لائک یور سپورٹ اینڈ اٹینشن ٹو دس ویری تھنگ دیٹ پاکستان کے پاس، آپ کو سب کو پتا ہے کہ چاروں سیزن ہے، ہر طرح کی چیز پروڈیوس کرتے ہیں. ایک چیز میں سر سپورٹ چاہیے ہمیں، جس کی وجہ سے ہم پیچھے رہ جاتے ہیں، وہ ہے ایکریڈیشن، سرٹیفیکیشن. اس چیز کے نہ ہونے کی وجہ سے ہم ایکسپورٹ نہیں کر پاتے. وی ہیو ٹو ریئلائز کہ امپورٹ سبسٹیوشن کے اوپر ہمیں فوکس کرنا ہے. ٹریڈ ڈیفیسٹ ہمارا بہت بڑھ چکا ہے. پاکستان جب تک ایکسپورٹ نہیں کرے گا آگے نہیں بڑھے گا، اور ہماری ایکسپورٹ باہر جاتی نہیں ہے کیونکہ ہمارے پاس وہ سرٹیفیکیشن اور وہ ٹولز اور انسٹرومنٹس نہیں ہیں جو یہ چیز کر سکے. سندھ گورنمنٹ، سندھ انٹرپرائز ڈیولپمنٹ فنڈ سر بالکل کوشش کر رہا ہے کہ ہر طریقے کی سہولت لوگوں کو پرووائڈ کرے ان کولیبریشن وتھ ڈفرنٹ آرگنائزیشن، اینڈ وی ووڈ لائک یور سپورٹ ٹو ہیو دس تھنگ ان پلیس. سو آئی جسٹ وانٹ ٹو اینڈ وتھ دس کہ ڈیلفا ہیز بین انسٹرومینٹل فار دا پاسٹ two events, and this is indeed a very great event organized by Delpha, and it has brought all the stakeholders and everybody under one roof, and the government of Sindh is committed, as I said yesterday as well, for the betterment of the province of Sindh, jo ke eventually result karega Pakistan ki prosperity ke liye. Ye mera hi nahi, I'm sure jitne bhi log yahan baithe hue hain sabka khwab hai ki hamara mulk tarakki kare, aur tabhi ki tarakki karega if we promote our agro based economy. I would like to thank all the honorable guests, and I look forward to hearing from you as well. Thank you very much. Goshukri. Sindh Enterprise Development Fund, supporting entrepreneurship, creating employment, making dreams come true. SCDF was truly instrumental. You know, normally aap government organization ke paas jaate ho to aap perceive karte ho ki would be slow, sahi tarah ka response nahi milega, lekin SCDF mein my experience was phenomenal. This was a really big perception changer for me. SCDF ne jo support kiya is project ko Sindh government ki taraf se aur SCDF ki taraf se ek bahut زبردست قسم کی یہ سپورٹ ہے. سندھ صوبے میں جو اسکیم لائی گئی ہے گورنمنٹ کی طرف سے، شاید پوری دنیا میں کہیں پہ بھی ایسی اسکیم نہ ہو. فار دا پیپل اینڈ فارمرز آف سندھ ٹو سپورٹ دیم، یہ لے کر آئیں تاکہ لوگ آئیں، آگے بڑھیں اور کام کریں. اسٹرینتھنگ ایگریکلچر بائی پروویژن آف سبسیڈائزڈ کریڈٹ فار امپروونگ آن فارم پریکٹسز، ٹیکنالوجی، ماڈرن مشینری اینڈ انوویشن. ریفریش کی کامیابی کا سفر جو ہے وہ ایک خواب کی طرح ہے. چھوٹے چھوٹے بیبی اسٹاک سے بھی اسٹارٹیڈ، اور آج الحمد للہ ہم ایک بڑی کمپنیوں میں شمار ہوتا ہے ڈے فریش کا، اور آج ڈیری لائن کا برانڈ ڈے فریش ایک ₹1 بلین برانڈ بن چکا ہے. جب ہم نے اسٹارٹ کیا تو ایف اے ڈی ایف کے ساتھ ہماری انٹریکشن ہوئی، اینڈ دس گیو اس دس فیسلٹی جس پہ انیشیل اسٹارٹ اپ میں ہمیں بڑی آسانی ہوئی. میں آپ سب کو بھی یہ ریکمینڈ کروں گا
कि जो है हम इस अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठाएं। दिस इज़ अ वेरी गुड अपॉर्चुनिटी, सिंध गवर्नमेंट का इसमें बड़ा रोल है। ये जो लोग कहते हैं कि सिंध में काम नहीं हो रहा, सिंध में बहुत काम हो रहा है, गवर्नमेंट लेवल पे भी हो रहा है और प्राइवेट सेक्टर भी काम कर रहा है। SCDF उसने बड़ा क्रिटिकल एक पार्ट प्ले किया है टू कनेक्ट फार्मर्स विद एक्सपोर्टर्स, ताकि बेसिकली उनका मकसद क्या है, मैं उस पर स्ट्रेस करूंगा। उनका मकसद ये है कि पूरी वैल्यू चेन कवर करना, फैसिलिटेटिंग एग्री इकोनॉमी बाय प्रमोटिंग वैल्यू एडिशन एंड इनकल्केटिंग बेस्ट प्रैक्टिसेस। यूजुअली हमेशा ये होता है कि टॉप टू बॉटम होता है ना, ये बॉटम टू टॉप है, यानी नीचे से लेके टॉप तक होता है। और यही वजूहत है कि जो की वजह से फार्मर जो है ना वो एक्सपोर्टर बन गया है, या फार्मर जो है ना वो मशीन से या मिलर बन गया है, जो भी आप इसको कह दें, यानी बॉटम टू टॉप लाने वाली SCDF का रोल है। टू हार्नेस सिंध्स ट्रू पोटेंशियल, कनेक्टिंग फार्मर्स एंड प्रोड्यूसर्स टू लोकल एंड इंटरनेशनल मार्केट्स। स्पेशली लाइक टू थैंक द इन्वेस्टमेंट डिपार्टमेंट, गवर्नमेंट ऑफ सिंध, सेक्रेटरी SN अली मंगी साहब फॉर providing us this opportunity. The Tibor subsidy which they have provided us has been extremely, extremely beneficial and it has taken care of a lot of risks involved. ये बहुत अच्छा फंक्शन है, हमें अंदाज़ा नहीं था कि ये इतना कामयाब हो जाएगा। आज के प्रोग्राम से लगता है कि ये आइंदा सालों में एक मुस्तकिल इवेंट बन जाएगा हैदराबाद में। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और डिविजनल एडमिनिस्ट्रेशन ने मिल के ये फंक्शन किया है बहुत कम वक्त में और बहुत अच्छा। Livestock, dairy, fisheries, poultry and agriculture exhibitions are Government of Sindh's signature event. Working along seed-to-shelf model to identify gaps in agriculture value chain, turning them in viable commercial opportunities. मेरे को 1 करोड़ रुपया सब्सिडी मिली है, तो उसकी मदद से मैंने बड़ा यूनिट, काफ़ी मुझे उसमें मदद मिली, तो मैंने बड़ा यूनिट लगाया। अभी हमने नया प्लान लगाया है, अभी अल्लाह का शुक्र है कि हमने जो प्लान लगाया है उस पर हम बहुत खुश है। आप भी जो है SCDF से सब्सिडी से आप भी फ़ायदा उठाएं, क्योंकि इनमें लोगों का रोज़गार बनेगा और प्लान आपका चलता रहेगा, एक क्वालिटी बनेगी, आगे चल के आप अपने जो है एक्सपोर्ट करते रहोगे तो ये आपके लिए फ़ायदा रहेगा। थैंक यू SCDF। SEDF, Sindh Enterprise Development Fund. Thank you, Mr. Khizr. We appreciate your time and effort in sharing the roles and achievements of SEDF with us. We'll now have a keynote address from Mr. Awais Mir, CEO, Dynamic Engineering and Automation. Assalamu alaikum, ladies, few ladies and gentlemen and our dear farmers. Thank you very much for being here. Thank you very much for Brother Expo to always upfront to have it. I'll keep this session in partly Urdu, because what I really wanted that as agriculture or as farmer, jo hamare mulk ki backbone hoti hai aur jo hai aur hamesha se rahi hai, which agriculture agar aap likhein, so the first word it comes is the backbone of any country, but for Pakistan it matter more, because agriculture is always plays a pivotal role on this. So my talk for this, although from the energy sector and the infrastructure, but main aapko apni case study se ye bayan karunga ki why I am standing here besides the initiative what we have over here. So first of all, thank you very much for all being there, especially DG Agri SIFC Jal Shahid, his team, Brigadier and all the organizers, which is always a pivotal role as the leading player of the event management or enabling player as Brother Expo. So specific what main jo cheez pe emphasize karna chahunga ki what is where we stand
एज अ कंट्री और एज अ ओवरऑल इन आवर एग्रीकल्चर इकोसिस्टम. और जो ये सारी एफर्ट है इन विच इज इवेंचुअली फॉर द बेनिफिशियल फॉर नॉट ओनली फॉर मी एज अ बिजनेसमैन एज एन एंटरप्रेन्योर और एज अ फार्मर, इट शुड बी बेनिफिशियल टू ऑल द पीपल. आई हैव अ शॉर्ट प्रेजेंटेशन, आई विल आस्क नुमान टू ऑल्सो शेयर, बिकॉज एटलीस्ट जितने लोग यहाँ पे बैठे हैं वो तो हैं, बट ये मैसेज क्रॉस अक्रॉस द वर्ल्ड जाना चाहिए कि हमारा ट्रू पोटेंशियल क्या है, हमारा हम किस खत्ते से बिलोंग करते हैं. हमें अभी हमारे डॉक्टर जेखम साहब ने मुझे बताया कि यहाँ पे डेल्फा के लोग बैठे हैं जो डे एंड नाइट एफर्ट कर रहे हैं, बट यहाँ पे जो सबसे बड़ा गैप है वो है डिसकनेक्ट. कल जलशाहिद साहब ने भी इस पर रोशनी डाली थी, और द सेकेंड एरिया विच ऑब्वियसली विल कवर इन द टेक्नोलॉजी एंड द रोल. तो मुझे जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि मेला मवेशियाँ होता था पंजाब में, एक मेला मवेशियाँ होता है जिधर आप यहाँ पे देखिए, बट वो मेला मवेशियाँ अभी से नहीं होता था, वो फ्रॉम द टाइम ऑफ रंजीत सिंह हु वाज वन ऑफ द लेजेंड ओवर हियर हैज डेवलप्ड. तो दिस टेल्स अस कि इस रीजन की कितनी सिग्निफिकेंस रही है ऑन दैट पर्टिकुलर एरिया और सब्जेक्ट जिसके लिए हम बैठे हैं आज, डेयरी एग्रीकल्चर लाइफ स्टॉक इन दिस. सो विद दैट सेट, फोकस एरिया क्या है जी, सारी बात जहाँ से शुरू होती है दैट स्टैंड्स विद द डायरेक्शन. व्हाट आई कैन अंडरस्टैंड कि आफ्टर ऑल दिस, आफ्टर ऑल द चैलेंजेस एट द स्ट्रेटजिक लेवल एज वेल एज द गवर्नमेंट लेवल एज वेल एज फ्रॉम द इनिशिएटिव जो अभी SIFC की मोड में पिछले सालों में हुआ, द फोकस एंड डायरेक्शन इज़ वेरी क्लियर. फॉर मी SIFC 20-25 साल पहले हो जाता तो आज हम कहीं और होते, बट पीछे नहीं देखना, आगे देखना है जैसे हमारे सारे बड़े बोलते हैं. सो विद दिस चैलेंज जो अभी हमारे पास है फॉर द एग्रीकल्चर का, द बिगेस्ट पोज व्हाट वी हैव इट विद दिस इज़ अ क्लाइमेट चेंज. जो आप हमारे कुछ दोस्त लाहौर से आए हैं, कुछ इस्लामाबाद से आए हैं, आप यहाँ पे दिन गुजार के अंदाज़ा का लगा लेंगे कि क्लाइमेट चेंज का इफ़ेक्ट मेरी और आपकी जिंदगियों में कितना आ रहा है, और विद दैट इफेक्ट एग्रीकल्चर का कितना बड़ा रोल है टूवर्ड्स मेकिंग दिस एज अ सस्टेनेबल. सो व्हाट वी बीन ट्राइंग, जो ये एक्सपो या एग्जीबिशन है ये खाली शो नहीं होना चाहिए, इट शुड बी अ वॉइस फॉर द होल इंडस्ट्री, या जिसको मैंने अभी यहाँ लोगों को कहा कि इसके टेक अवेज और ब्लू प्रिंट निकले टू ऑल द स्ट्रेटेजिक पीपल एंड ऑल द पीपल हु आर इन्वॉल्व. आई वॉज जस्ट केम टू नो, आपसे मैं शेयर भी करता जाऊँगा कि जो मेरा अपना इस 6 महीने और 1 साल के अंदर की जर्नी में आई सी नॉट ओनली अ पोटेंशियल, आई सी अ अल्ट्रा पोटेंशियल फॉर अ गाय हुज इंटेंट इज कि जी मैं डाइवर्सिफाइड भी हूँ और इस सिस्टम को आगे लेके चलूँ. तो इस तनाजुर में मेरी नज़र में 5 चीज़ें हैं जो मैटर करती हैं इन आवर इकोसिस्टम, विच इज़ एज आई सेड क्लाइमेट चेंज, सेकंड इज़ फूड सिक्योरिटी, एंड थर्ड इज टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट और डेवलपमेंट विच इज़ क्रूशल इन द फॉर्म. इज वन ऑफ द एरिया विच आई वुड लाइक टू हाईलाइट, जो आप सारे जितने भी अपने अपने एरिया में चाहे डेयरी फार्मर्स हैं चाहे एग्री हैं, वन ऑफ द एरिया विच इज़ ग्रॉसली मिसिंग इन आवर होल इकोसिस्टम इज़ अ कार्बन क्रेडिट्स. आप लोगों को मैं एक केस स्टडी बताऊं कि आई नो अ वन जेंटलमैन, मेरा ताल्लुक ऑयल एंड गैस एनर्जी से है, सो मेरा जो बांग्लादेश में काउंटर पार्ट था उसने मुझे कहा जी कि कोविड के बाद ज़रा धंधा डाउन था तो वी सी दिस के कुछ और इवॉल्व करें. सो आई वॉज शॉक टू नो कि उसने मुझे 1 साल में पहले रिपोर्ट भेजी, उसने कहा जी मेरी जहाँ मेरी फैसिलिटी थी जहाँ मैं स्टोरेज टैंक्स बनाता था LPG के, उसके पीछे मेरे पास 10 एकड़ लैंड थी. आई एम श्योर आप लोगों को पता है कि बांग्लादेश की टोपोग्राफी कैसी है, चिटागोंग जो हमारा ही हाथ था जो हमसे निकल गया. उसने कहा जी 1 साल में मैंने अपने एग्रीकल्चर से और कार्बन क्रेडिट्स जो कि एक उसने स्मार्टली अपने आप को रजिस्टर करवा लिया, उस 1 साल में जो मैं एग्रीकल्चर से कमाया और जो मैंने 5 साल में अपने कन्वेंशनल बिजनेस से कमाया वो उसका 2 टाइम्स था. एंड नाउ कि मैंने तो वो काम किया ही किया, मैंने अपने 50 लोगों को और उस इकोसिस्टम में डाल लिया. सो द कॉन्सेप्ट ऑफ कार्बन क्रेडिट इज जस्ट आई विल रीड इन ऑन द इंग्लिश ऑल्सो, इज इंसेंटिवाइज्ड फॉरेस्ट कंजर्वेशन.
And then when you say a forest conservation means afforestation effort, which is eventually leads to the forestation. The concept of carbon credits and through this exhibition or through this expo from the Delpha platform, we wanted to take it to the next level in a way ke ek to pehle importance dikhai jaye, importance ke saath uski frustration means maximum carbon credit kaise engage kar sakte hain wo lena chahiye. And jo dusra sabse important baat hai jo abhi yahan pe hamare senior experts aage baat karenge, the future of the food products. Now duniya mein scam change ho raha hai. Hum kehte to hain ji China hamara समंदर से गहरा दोस्त है या केटू से बड़ा और बुलंद वो है, बट उसने जो 30-40 सालों में किया उसको हमारे लोगों ने नॉट एट द पब्लिक सेक्टर लेवल, एट द प्राइवेट B2B लेवल भी हमने उसको इनहेरिट नहीं किया, इनहेरिट नहीं किया. आई वॉज इन चाइना 3-4 मंथ्स बैक. आई वॉज शॉक्ड टू नो कि वो जिस लेवल पे चले गए हैं वहाँ का फार्मर या वहाँ का एग्रीकल्चरिस्ट, उन्होंने दुनिया की फूड सिक्योरिटी को बदल देना है अगले 5 सालों में. उन्होंने जिसको आप लोग कहते हैं मील फूड, जब हम कुछ लोग यहाँ पे चाइना जाते होंगे तो अपने साथ 10 प्रोडक्ट लेके जाते होंगे कि जी वहाँ तो हलाल वो नहीं मिलता. इमेजिन कि चाइना या वो रीजन क्या करने लगा है. द ग्लोबल मीट मार्केट, जिसमें मैं थोड़ा सा आपको नंबर्स दूँ कि दुनिया का ग्लोबल मीट मार्केट का जो साइज़ है वो $147 मिलियन था, $147 बिलियन है एज अ होल स्कीम. The market which is projected to grow after all this by 2022 or 23 or say onward jo unhone effort kiya by 2029, it's reached to $300 billion. Ab imagine kare ki it the jump is 35 saalon mein 0 se 149 aaye aur 25 se 22 se 25 mein टू ऑलमोस्ट 40% का शिफ्ट है ऑन दैट मील्ड वन. सो एज अ ग्लोबल पॉपुलेशन कंटिन्यूज टू ग्रो, द डिमांड ऑफ फूड इज इन्वर्सली बढ़ रही है. पहले आपको वीट और खुराक चाहिए होती थी, आपको स्ट्रेट मोड में कि जी मेरी मेज लगी दिस. नाउ द टेक्नोलॉजी इज चेंजिंग, द बंदे की सोच को ही चेंज कर रहा है कि जो हमारे जिस इसकी मिसाल ऐसे है, इन शॉर्ट लंबा नहीं करूँगा, कि जिसके पास स्मार्टफोन नहीं भी है तो वो बंदा जो वो फार्मर या वो हारी जो वहाँ बैठा है उसकी सोच लेकिन स्मार्टफोन वाली हो गई है. वेदर वी कॉल इट, वेदर वी अंडरस्टैंडिंग और नॉट अंडरस्टैंडिंग, एज अ नेशन हम जितनी जल्दी समझ जाएंगे तो हमारे मुल्क के लिए और हम सब के लिए बेहतर होगा. इन शॉर्ट, इनोवेटिव अप्रोचेस चाहिए. वी नीड टू हैव अ वर्टिकल फार्मिंग. मुझे आई एम नॉट द एक्सपर्ट एज दिस, हमारे महमूद शाह साहब एंड कंपनी बैठे हैं, दे विल पुट अ लाइट ऑन इट. प्रिसिशन एग्रीकल्चर, ऑल्टरनेटिव प्रोटीन सोर्सेज फॉर द मैचिंग ऑफ द फ्यूचर फूड प्रोडक्शन, दैट इज़ व्हाट इज़ नीडेड, विच हमें जिसकी यहाँ पे इस फोरम से आवाज़ उठानी चाहिए. यूज़ ऑफ, जैसे मैंने पहले कहा, यूज़ ऑफ एनर्जी टेक्नोलॉजी इन एनर्जी सेशन. नाउ टेक्नोलॉजी इज ट्रांसफॉर्म्ड into agriculture sector, making farms efficient products, sustainable economy. Second phenomena like drones, mujhe mera ek dost ne meri tarah ka mujhse motivate hua, aap logon ko case study bata raha hu, isi delpha se motivate hua pichle saal mein. Not only ke khali show aur maveshi wo dekh liya, he came it here. Aaj main aapki case study bata raha hu, 6 mahine mein usne 300 acre develop kar li, just jalsa by the virtue of that drip farming, that tunnel, that farming of जो spray farming है, और उसने technology जो non conventional तरीके से एक साल में होना चाहिए था वो उसने 4 महीने में अचीव कर लिया. So the whole standing of it, drones. हम पाकिस्तान में हमारे बड़े strategic इदारे हैं, SPD इधर, all we just need to be, हमारी पास हर चीज़ की capacity है. All we needed is the right intent. हमारी सोच अगर इस इंटेंट से कनेक्ट हो जाए, सो वी एग्रीकल्चर में इसलिए हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि दैट्स अवर फोरमोस्ट एंड द ईजीएस्ट फिनोमेना, जो अल्लाह ने हमें नेमत दी हुई है उसको हमें खाली एग्रीकल्चर ही कनेक्ट करना है. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, थ्रू इंटरेक्टिव सेशंस, ये जो मैं अभी बात कर रहा हूँ, इट्स नॉट फॉर माई सेल्फ और यू और दिस, इट इज़ फॉर द होल इकोसिस्टम, कि हाउ दैट स्कीम कैन चेंज द
लाइफ ऑफ द पूरेस्ट फार्मर जो पूरे 6 महीने फसल कटने का इंतजार करता है, या वो ग्रोअर या वो कैटल फार्मर जो दूध निकालने के लिए या दूध अपने जानवर को बड़े करने के लिए 3 महीने या 6 महीने या साल लगाता है. What we needed now, what is the future, in short, how to take this forward? This is only possible as bahaisiyat e qaum, bahaisiyat e farmer, bahaisiyat e Lahore ka dairy farmer, Pakistan, Islamabad ke dairy farmer se aur Karachi ke dairy farmer se mil jaye. This is what we needed. Aur Pakistan ko integration of highest level ke ilawa aur kuch nahi chahiye at this point of time. So what we have, that hame, in short, we need to make the collaboration and partnerships, collaboration among the government agencies, research institutes. I understand the university fellows were also here, the vice chancellor, the private sector guys, the civil society organization, essential for driving innovation and the sustainable development. Even alone SEDF, jo abhi aapko video dikhai, agar ye 500 log ban sakte hain, to why not 5 billion log ban sakte hain. अगेन एज आई सेड, कि सारी चीज़ करने के लिए हमारी नीयत, जिसको हम कहते हैं राइट इंटेंट, दैट इज़ वॉट नीडेड. आई विश अगेन इन द लास्ट माई एवरी वन अ वेरी फ्रूटफुल एंड इंस्पायरिंग एक्सपीरियंस ऑफ दिस एग्रीकल्चर डेयरी एंड डेल्फा दिस. और इस उम्मीद के साथ कि ये फोरम नॉट ओनली हम लोगों के लिए, ऑर्गेनाइजर्स के लिए, या इसके लिए एक पूरे एक इकोसिस्टम के लिए नेकी, और हमारे फ्यूचर पाकिस्तान को नए राइज में, जिसको हमने कहा राइजिंग पाकिस्तान ग्रीन इकॉनमी, बनने का सबब हो. और सबब के तौर इस दुआ के साथ कि हम एक सक्सेस की नई हाइट पे पहुंच सकें. थैंक यू वेरी मच. Thank you. Your dedication to your field is truly inspiring, and we all are privileged to have had the opportunity to learn from you. I now invite Mr. Abid Kamar, Director of Agriculture, Credit Financing and Investment, to share his insights on various opportunities in agriculture credit and financing guidelines. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum and good evening. Honorable Major General Shahid Nazir Saab, organizers of DELFA and Badar Expo, and all the esteemed guests and participants who are present here. Main kal se lekar aaj tak kafi sair hasil guftugu ho chuki hai agriculture livestock ki importance par aur iski potential par. To main us par to mazid kuch roshni nahi dal sakta. ऑलरेडी इस पर काफ़ी बात हो चुकी है. मेरा फोकस इस वक्त बहुत एक स्पेसिफिक एरिया पर है, विच इज़ अबाउट फाइनेंसिंग एग्रीकल्चर की. कल डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने अपनी स्पीच में जिक्र किया कि एग्रीकल्चर की इम्पोर्टेंस को बताते हुए कि फूड सिक्योरिटी, इन्फ्लेशन और हमारे जो बैलेंस ऑफ पेमेंट के जो इश्यूज़ हैं, ये सब के सब हमारे एग्रीकल्चर से जुड़े हुए हैं. और आजकल हम सब जानते हैं कि इनके असरात किस कदर हम सब पर पड़ रहे हैं, आम आदमी पर पड़ रहे हैं. हमारा इन्फ्लेशन इस वक्त बहुत हाई लेवल पर है, हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट काफ़ी बढ़ चुका है, और भी इसकी वजह से दीगर मसाइल हैं, और IMF प्रोग्राम में भी हैं. तो लिहाजा इन मसलों को हल करने के लिए हमें एग्रीकल्चर को सस्टेनेबल वे में इसकी ग्रोथ को इंश्योर करना होगा. और ये एग्रीकल्चर की ग्रोथ, सस्टेनेबल ग्रोथ उसी वक्त मुमकिन होगी कि अगर हम ये इंश्योर कर सकें कि इस शोबे में वो इन्वेस्टमेंट हो कि जो ना सिर्फ इसकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सके, इसमें वैल्यू एडिशन लेकर आ सके, और साथ ही साथ एक्सपोर्टेबल सरप्लस भी क्रिएट कर सके. ये वो तमाम अवामिल हैं जो कि मिलकर एग्रीकल्चर की एक सस्टेनेबल ग्रोथ को इंश्योर करेंगे. अब ये इन्वेस्टमेंट आएगी कहाँ से? आखिर ऑफ कोर्स बाहर से इन्वेस्टमेंट भी आ सकती है, लेकिन हम जानते हैं कि हमारे हालात की वजह से बाहर से इन्वेस्टमेंट आना किस कदर मुश्किल है. तो लिहाजा हमें जो भी करना है वो मुल्क के अंदर रहते हुए ही वो तमाम इकदाम करने हैं कि जिसकी वजह से ये एग्रीकल्चर ना सिर्फ एक ऐसा सेक्टर बन जाए कि जिसमें लोग
پوٹینشیل دیکھیں کہ وہ انویسٹ کریں گے اور اس سے ارن کریں گے. تو اس حوالے سے, انویسٹمنٹ کے حوالے سے, فائنانسنگ کا رول جو ہے وہ بہت اہم ہے. اچھا, فائنانسنگ اور انویسٹمنٹ آپ کے مختلف لیولز پر ہو سکتی ہے. ایک, حکومتی سطح پر ہمیں انویسٹمنٹ چاہیے, جس کے لیے حکومت آف کورس کوششیں اپنی کرتی رہتی ہے, لیکن چونکہ اس کے اپنے بجٹ لمیٹڈ ہیں تو لہٰذا ان کوششوں پر بھی کچھ ایک لمیٹیشنز لگی ہوتی ہیں. دوسری جانب پرائیویٹ سیکٹر بھی یہ ساری انویسٹمنٹ کر سکتا ہے, اور اس انویسٹمنٹ کو کر کے وہ اپنے مختلف حوالوں سے اس میں اپنا رول جو ہے وہ پلے کر سکتا ہے. میں فوکس کروں گا پرائیویٹ سیکٹر کی انویسٹمنٹ اور فائنانسنگ کے حوالے سے. کچھ نمبرز آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ہمارے ملک میں زیادہ تر کاروبار بینکوں سے قرضے لے کر کیے جاتے ہیں. ہم سب جانتے ہیں انڈسٹری اور اسی طرح سے دوسرا ٹریڈ یا اور دیگر شعبے تمام جو ہے وہ قرضے لیتے ہیں اور اس کے ساتھ اپنا کاروبار کرتے ہیں. ایگریکلچر کے حوالے سے بھی قرضے لیے جاتے ہیں, لیکن یہ کس حد تک ہیں اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیے کہ جی ڈی پی میں ایگریکلچر کا شیئر تقریباً 23% ہے, لیکن جو تمام جو پرائیویٹ سیکٹر بزنسز کے لیے جو لون دیے جاتے ہیں اس میں سے ایگریکلچر کا شیئر صرف کچھ 4% سے زائد ہے. سو اس کا موازنہ اگر ہم کچھ اور کنٹریز کے ساتھ کریں, فار ایگزامپل جیسے انڈیا ہے, وہ ہمارے جیسا حالات کے لحاظ سے دیکھا جائے, جو زرعی حالات ہیں اس کے لحاظ سے ہمارے جیسا ملک ہے, اس میں ایگریکلچر کا شیئر جی ڈی پی میں 15% ہے, جبکہ اوور آل جو فائنانسنگ ہے اس میں, جو پرائیویٹ سیکٹر بزنس کی جو فائنانسنگ ہوتی ہے اس میں اس کا شیئر تقریباً 18% ہے. اب آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس قدر فائنانسنگ کی اویلیبلٹی ان کے ایگریکلچر سیکٹر کی گروتھ کے لیے معاون ثابت ہوتی ہے. اسی طرح سے اگر آپ ود ان دی پاکستان کے اندر بھی اگر دیکھیں کہ کیا ایگریکلچر کو فائنانسنگ کی پروویژن کیا اب ایک پرائیورٹی ہے یا نہیں ہے, تو اس کا اندازہ بھی اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ میں انڈسٹری یا اس کا ذکر نہیں کروں گا, صرف اگر آپ کنزیومر فائنانسنگ کو دیکھیں, یعنی ہم یہ جو قرضے لیتے ہیں گاڑی خریدنے کے لیے, واشنگ مشین خریدنے کے لیے, موٹر سائیکل خریدنے کے لیے, یہ تمام کنزیومر فائنانسنگ میں آتے ہیں. کنزیومر فائنانسنگ کا شیئر تقریباً 10% ہے. سو اس سے اندازہ لگا لیں کہ بینکس کی دلچسپی کنزیومر فائنانسنگ میں زیادہ ہے ایز کمپیئرڈ ٹو ایگریکلچر کی فائنانسنگ میں. یہ جو عدم دلچسپی ہے بینکوں کی جانب سے یا ایگریکلچر سے متعلقہ لوگوں کی بینکوں سے قرضے لینے کے حوالے سے, اس کی مختلف وجوہات ہیں, اور اس میں جو مختلف جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ہر ایک کا اس میں اپنا اپنا کردار ہے. ایک جانب تو میں یہ کہوں گا کہ اس میں, اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس کی وجوہات پہ جاؤں, میں ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ قرضوں کی جو عدم فراہمی ہے یا کمی ہے, اس کو پورا کرنے کے لیے حکومت یا اسٹیٹ بینک یہ مل کر بھی اپنی کوششیں کرتے رہتے ہیں, اور اس کے حوالے سے مختلف قسم کی اسکیمز جو ہیں وہ وقتاً فوقتاً دی جاتی ہیں جو کہ ایگریکلچر کے حوالے سے ہوتی ہیں. حال ہی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ گزشتہ سالوں میں جو سیلاب آیا اس کی وجہ سے کافی تباہی ہوئی, اور اس کی وجہ سے کافی ہمیں زراعت کے شعبے میں کافی نقصان ہوئے. ان نقصانات سے نمٹنے کے لیے اور جو چھوٹے فارمرز ہیں بالخصوص, ان کو سپورٹ دینے کے لیے بھی مختلف قسم کے پیکیجز کا اعلان کیا گیا. فار ایگزامپل اوور آل کسان پیکیج تھا, جس میں چھوٹے کسانوں کو, وہ کسان جن کی کوئی زمین نہیں ہے, اسی طرح سے وہ کسان جن کی لینڈ ہولڈنگز بہت کم ہیں, ان کو چھوٹے قرضے دیے گئے. مثلاً کم سے کم قرضہ 2 لاکھ کا تھا, اس سے بڑھ کر جو ہے وہ تقریباً 5 لاکھ کا قرضہ تھا, یہ قرضے دیے گئے, اور یہ بغیر کسی انٹرسٹ کے جو ہے وہ یہ دیے جا رہے تھے. اسی طرح سے میکنائزیشن کے لیے بھی ایک اسکیم نکالی گئی, اور اس میں بھی تقریباً 7% کی شرح سے جو ہے قرضے دیے گئے. خواتین کا بڑا اہم کردار ہے, اور خاص طور پہ زرعی شعبے میں اگر آپ دیکھیں گے تو وہاں خواتین کی کافی انوالومنٹ ہوتی ہے. ان کے جو بزنسز ہیں ان کو سپورٹ کرنے کے لیے بھی ایک اسکیم دی گئی,
और जिसमें तकरीबन 5% पर जो है वो कर्जे दिए गए। अगर आप आजकल के जो इंटरेस्ट रेट को जहन में रखें, हमारा पॉलिसी रेट इस वक्त 22% है, और अगर आप जनरल जो है एग्रीकल्चर के लिए लोन लेने जाते हैं तो शायद तकरीबन 27-28% पर दस्तयाब हो। अगर उस रेट को देखते हुए हम इन स्कीम्स के रेट जो अवेलेबल हैं उसको देखें तो हमें, मुझे यकीन है कि बहुत सारे जो फार्मर्स या किसान हैं वो भी चाहेंगे कि हम ये कर्जे जो है हम इनसे फ़ायदा उठाएं। लेकिन हमारे मुशाहदे में ये बात आई है कि आम तौर पर इन स्कीम्स के होने के बावजूद बहुत ज़्यादा फाइनेंसिंग अवेल नहीं की जाती, और इसकी एक बड़ी बुनियादी वजह यह है कि उसमें फार्मर्स में ये अवेयरनेस नहीं होती। अब आप यकीनन कह सकते हैं कि जिन्होंने स्कीम बनाई है तो वो इसके बारे में अवेयरनेस में भी इजाफा करें, तो इस हवाले से स्कीम स्टेट बैंक अपना किरदार तो अदा करता है, जो यकीनन उसको बढ़ाया भी जा सकता है, लेकिन बहुत अहम किरदार जो है वो तमाम लोग जो कि ज़राअत के शोबे से जुड़े हुए हैं और वो नेशनल लेवल के तमाम इश्यूज़ पर भी नज़र रखते हैं, अगर वो ये बात आगे लेकर जाएंगे तो शायद उनकी बात में वज़न भी होगा और उनकी बात को ज़्यादा बेहतर तौर पर सुना भी जाएगा। सो उस तरह से ये ना सिर्फ ये मालूमात आगे तक पहुँचेगी और फिर वो इन तमाम स्कीम्स के साथ जो है वो फ़ायदा भी उठा सकेंगे। अब मैं आता हूँ कि आखिर वजूहात क्या हैं कि क्यों ये ऐसा होता है। एक तो मैंने वजह आपको बताई कि जो है वो अवेयरनेस की कमी तो है ही, लेकिन इसके अलावा भी वजूहात हैं। एक वजह यह है कि हमारे यहाँ ज़्यादा काश्तकार उसकी लैंड होल्डिंग्स बहुत छोटी हैं, 2.5 एकड़, बहुत 5 एकड़ के ऐसे फार्मर्स जिनकी 2.5 एकड़ की लैंड होल्डिंग या 5 एकड़ की, ये इनकी तादाद काफ़ी ज़्यादा है। ये सब्सिस्टेंस लेवल की जो है वो फार्मिंग है, ये वो हैं जो सिर्फ इस कारोबार से या इस ज़मीन पे काश्तकारी करके सिर्फ और सिर्फ अपना पेट पाल सकते हैं, और इनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। बैंकों को इनमें कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं होती कि वो ऐसे लोगों को कर्ज़े दें, क्योंकि उनके जो कोलैटरल्स हैं वो उस काबिल नहीं होते, वो नहीं समझते कि वो इसके अगेंस्ट जो है वो ये कर्ज़े दें। एक और इसकी वजह ये है कि उनके पास जो ऐसे काश्तकार हैं, ना सिर्फ छोटे बल्कि दीगर भी, उनके पास दीगर ज़राए से भी फाइनेंसिंग हासिल करने के तरीके हैं। देहातों में या दही इलाकों में आढ़ती का बड़ा अहम किरदार होता है, और आम तौर पर जो है आढ़ती वही उनके लिए फाइनेंसिंग भी प्रोवाइड करता है। उनसे कर्ज़ा लेना बहुत आसान है, फार्मर आढ़ती को जानते हैं, वो उनके पास जाते हैं, वो अपने हालात बताते हैं और उनसे कर्ज़ा ले लेते हैं, बड़ी आसानी से उन्हें ये कर्ज़ा मिल जाता है। लेकिन इसकी जो सबसे बड़ी कैच है वो ये है कि ये कर्ज़े इंतहाई महंगे मिलते हैं। अगर इस वक्त मैं अगर जस्ट एक रेफरेंस के लिए आपको ये कहूँ कि अगर बैंकों से ये कर्ज़े 28% पे मिल रहे हैं तो ये कुछ नहीं तो इससे डबल प्राइस पे जो है हमें आढ़ती के ज़रिए मिलेंगे। लेकिन किसान और बिलखसूस छोटा किसान, वो अपनी ज़रूरियात की वजह से मजबूर होता है या मालूमात की कमी की वजह से मजबूर होता है, और वो सिर्फ़ और सिर्फ इन्हीं आढ़तियों से या और दीगर लोगों से कर्ज़े हासिल करता है। तो अगर हम इन लोगों को बैंक तक लेकर आ सकें तो यकीनन उनको कहीं कम कीमत पर ये कर्ज़े मिल सकते हैं, लेकिन ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। अच्छा, दूसरी एक और मैंने बात कही कि किसान इस वजह से भी कर्ज़े नहीं ले पाते क्योंकि उनके पास बैंक से कर्ज़ा लेने के लिए आम तौर पर किसी कोलैटरल की ज़रूरत होती है। आपने कोई ना कोई चीज़ जिसे आम अल्फाज में कहा जाता है कि गिरवी रखा जाए, तो उसकी ज़रूरत होती है, वो उनके पास नहीं होती, और उस एडिक्वेट कोलैटरल के ना होने की वजह से भी वो कर्ज़े नहीं ले पाते। और अगर हो भी ज़मीन तो उसकी डॉक्यूमेंटेशन भी एक और इशू है कि उसके जो कागजात होते हैं वो भी मुकम्मल नहीं होते, या उनमें कोई ना कोई खामी होती है, या एक पीस ऑफ लैंड के बहुत सारे ओनर्स होते हैं। सो ये भी एक वजह बनती है कि जिसकी वजह से उन्हें कर्ज़े नहीं मिल पाते। और हम जानते हैं कि बैंक्स जो हैं बिलखसूस, वो जब भी कर्ज़े देंगे उन्हें प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, क्योंकि बहरहाल उन वो जो पैसा इस्तेमाल कर रहे हैं किसी को कर्ज़ देने के लिए, वो किसी डिपॉजिटर का पैसा है, वो उसको जब तक के सिक्योर नहीं करेंगे वो आगे देंगे नहीं।
तो लिहाजा बैंकों की भी मजबूरी है कि वो डॉक्यूमेंटेशन होगी तो वो कर्ज दे पाएंगे। लिहाजा ये भी एक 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 वजह है कि जिसकी वजह से डॉक्यूमेंटेशन के हवाले से और भी मसाइल हैं, और वहाँ पे हमारे ख़ास तौर पे जो हमारी सूबाई हुकूमतें हैं उनका किरदार आता है। लैंड की ओनरशिप के डॉक्यूमेंट्स, इसी तरह से उसमें क्या उगाया जा रहा है उसके डॉक्यूमेंट्स, और दीगर जिसमें खसरा गिरदावरी या फर्द की, या इसके अलावा जो है वो पासबुक है, ये तमाम मुख्तलिफ तरह के डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आम तौर पर बैंक्स जो है रिक्वायर करते हैं इनके लिए। इन डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन भी एक अलग चैलेंज है कि अगर आप कोई किसान चला जाए बैंक कर्ज लेने के लिए तो उसे कहा जाता है कि आप अपनी ये डॉक्यूमेंट्स जो हैं वेरीफाई करवा के जो मुतल्लिका जो इदारे हैं मुख्तलिफ सूबाई हुकूमतों के वहाँ से आप लेकर आइए तो फिर हम आपको ये देंगे। और फिर उसके बाद वो किसान उन इदारों के चक्कर लगाता रहता है, ना सिर्फ उसका वक्त लगता है बल्कि उसके काफ़ी पैसे भी खर्च होते हैं सिर्फ इनकी वेरिफिकेशन के लिए। तो लिहाजा ये डॉक्यूमेंटेशन की वेरिफिकेशन ये भी एक इटसेल्फ एक चैलेंज है और इसकी एक कॉस्ट है, तो जिसकी वजह से वो ये कर्जे जो है वो ये नहीं ले पाता। तो ये तो यानी इसके अलावा बैंक्स के एंड पर भी मसले हैं। बैंक्स के एंड पर कल भी जिक्र हुआ, शरबी भी जिक्र हुआ था कि बैंक्स की दिलचस्पी एग्रीकल्चर के शोबे में कम है। क्यों? क्योंकि उनके पास दीगर बहुत से रेवेन्यूज ऐसे हैं कि जहां से वो अपने लोन्स देकर या इन्वेस्टमेंट करके कहीं बेहतर आमदनी कमा सकते हैं, तो लिहाजा उन्हें क्या ज़रूरत पड़ी है कि वो एग्रीकल्चर में लेंडिंग करें। और जब उन्हें उनकी उनके लिए इंसेंटिव कम होता है तो लिहाजा वो अपने उन तमाम उस इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी इन्वेस्ट नहीं करते जो कि रिक्वायर्ड है कि ज़रात के शोबे में कर्ज देने के लिए उनके पास होना चाहिए। मसलन तमाम ऐसे इलाके, दही इलाके, वहाँ पर बैंक ब्रांच का होना, इसी तरह से बैंक ब्रांच में किसी ऐसे स्टाफ का होना जो कि ज़रात को समझता हो और वो उनकी ज़रूरियात को, किसानों की उनकी ज़रूरियात को समझकर उनके लिए उनकी मुनासबत से उनके कर्जे जो है वो उनको दिलवाने का प्रोसेस कर सके। बैंक्स इसमें कम ही जो है वो हाथ डालते हैं इसलिए कि उन्हें इंसेंटिव नहीं है। अब ये इंसेंटिव जो ब्रॉडर लेवल पर है ये तो ऑफ कोर्स जब इकॉनमी बेहतर होगी तो खुद ब खुद ऐसे मामला दुरुस्त होंगे जिसकी वजह से शायद रिलेटिवली एग्रीकल्चर का इंसेंटिव बढ़ जाए और उसके किसान इस तरफ बैंक जो हैं वो इस तरफ आना शुरू हो जाए। यहाँ स्टेट बैंक का भी रोल है, हम बैंक्स को यकीनन उनको हम पुश करते हैं कि वो इस तरफ आएँ और कर्जे दें। कल भी कुछ नंबर्स को हमने कोट किए थे कि अगर हम देखें तो पिछले 5 सालों में जो फाइनेंसिंग बैंक्स की जानिब से दी गई है उसमें तकरीबन 80% का इजाफा हुआ है, लेकिन और इस वक्त जो इस साल हमने टारगेट रखा है वो तकरीबन 2.2 ट्रिलियन रुपीस के डिसबर्समेंट का टारगेट है जो कि गुज़िश्ता सालों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा है, लेकिन ज़रूरत इससे भी कहीं ज़्यादा की है। हम अपनी कोशिश कर रहे हैं लेकिन अगर ये दीगर अवामिल भी दुरुस्त हो जाएँ और ये सारे इश्यूज़ एड्रेस हो जाएँ तो इसकी वजह से भी ये जो कर्ज़ों की हसूल का मामला है ये आसान हो सकता है। तो अब ये सारे इश्यूज़ हैं तो इनका हल है क्या? सबसे पहला हल मैंने पहले ही उसका बता जिक्र भी कर दिया कि अवेयरनेस एक सबसे बड़ा चैलेंज है, उस पर तो हमें हम सबको मिलकर ही काम करना होगा। इसके अलावा हमें जो किसान है उसको बैंकेबल भी बनाना है, यानी वो इस काबिल तो हो कि वो बैंक की रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर सके और उसकी बिलखसूस डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट को पूरा कर सके ताकि बैंक को भी ये कोई उसमें दिक्कत ना हो कि वो उसको फाइनेंसिंग दे सके। सो इसके लिए प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन इटसेल्फ एक चैलेंज है, इसको एड्रेस किया जाना चाहिए और इसमें ज़्यादातर सूबाई हुकूमतों का एक किरदार है। फिर इस डॉक्यूमेंटेशन की जो वेरिफिकेशन है इसको आसान बनाने की ज़रूरत है, ये जो पूरा ये लोन का प्रोसेस है इसे भी आसान बनाने की ज़रूरत है। यानी किसान बैंक ब्रांच में जाए और उसके बहुत ज़्यादा चक्कर ना काटने पड़े, इसी तरह से मुख्तलिफ जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके चक्कर ना काटने पड़े, इसके लिए एक हल ये है कि इस डॉक्यूमेंटेशन की जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं इनकी डिजिटलाइजेशन हो जाए। अच्छी बात यह है, अच्छी खबर इस सब में यह है
कि ये प्रोसेस बहुत अरसे पहले शुरू हो चुका है हमारे मुल्क में। पंजाब में जो पंजाब लैंड रेवेन्यू अथॉरिटी है, उसने ये डिजिटलाइजेशन का प्रोसेस मुकम्मल कर लिया है और अब बैंक्स अपनी ब्रांच में या जो बैंकर है वो अपने डेस्क पे बैठकर इन डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन कर सकता है। तो ये वो जो डॉक्यूमेंटेशन के चैलेंजेस थे तो वो उसमें काफ़ी हद तक हमारे मीट हो जाते हैं। पंजाब के अलावा सिंध में भी ये प्रोसेस काफ़ी हद तक जो है वो अब कंप्लीशन की तरफ है, जिसमें उन्होंने डिजिटलाइज कर दिया है। लेकिन अब उनका अगला स्टेप ये है कि वो अपने आप को बैंक्स के साथ कनेक्ट करें और कनेक्ट करने के बाद वो भी ये प्रोसेस शुरू कर सके। जबकि दीगर जो दो सूबे हैं उनमें भी ये काम मुख्तलिफ स्टेजेस पर है। तो हम ये उम्मीद करते हैं कि अगर ये काम डिजिटलाइजेशन का ये मुकम्मल हो जाता है और वो बैंक्स के साथ कनेक्ट हो जाते हैं तो एक काफ़ी बड़ा मसला इस कर्ज के असूल के लिए जो होता है वो पूरा हमारा हो जाएगा। और आखिर में हमें बैंक्स, यहाँ पर बैंक्स के हमारे कुछ नुमाइंदे भी मौजूद हैं, मैं यहाँ इन सबों से भी दरख्वास्त करूँगा, हम अदरवाइज भी करते रहते हैं उनको, कि उन्हें भी इस शोबे में दिलचस्पी लेने के लिए कदम बढ़ाना होगा। और इसके लिए सबसे पहला स्टेप ये है कि वो अपने उस इंफ्रास्ट्रक्चर को दुरुस्त करें, बैंक ब्रांचेस को लेकर जाएं उन इलाकों में जहां पर कर्ज की ज़रूरत है। इसी तरह से अपने बैंक्स में ACOs यानी एग्रीकल्चर क्रेडिट ऑफिसर्स, जो कि जिनकी महारत इसी फील्ड में होती है एग्रीकल्चर क्रेडिट में, उनको अपॉइंट किया जाए या उनको ट्रेन किया जाए अपने एग्जिस्टिंग स्टाफ को, कि ताकि वो ये तमाम कर्ज़ों के जो हसूल के लिए किसानों की मदद कर सकें। ये भी एक बहुत अहम स्टेप है। ये छोटी सी गुजारिशात है मेरी, जो कि मैं ये समझता हूँ कि हमारा एक जो एक बड़ा अहम इशू है एग्रीकल्चर सेक्टर की फाइनेंसिंग का, अगर हम इन सब चीज़ों पर कुछ तवज्जो दें तो इससे हम इसमें भी बेहतरी ला सकते हैं। और इसकी वजह से अगर फाइनेंसिंग अवेलेबल होगी तो इसकी वजह से हम बेहतर तौर पर इन्वेस्ट कर सकेंगे इस सेक्टर में। और अगर हमने इसमें इन्वेस्ट कर दिया तो इससे ना सिर्फ ज़राअत का शोबा तरक्की करेगा, बल्कि वो तमाम अगर हमारी इंडस्ट्री भी देखें कि जिसके जो है वो यानी ज़राअत के फॉरवर्ड लिंकेजेस सारी इंडस्ट्री के साथ मिले हुए, तो वो भी तरक्की करेगा। अगर हम सिर्फ कॉटन की प्रोडक्शन उसको ही बढ़ा लें और उसे इंश्योर कर लें, मुझे याद है कि इस वक्त कॉटन की प्रोडक्शन तकरीबन 9 मिलियन बेल्स के करीब जो है वो होने जा रही है। ये आज से 10-12 साल पहले अगर मुझे सही याद है तो ये तकरीबन 13 मिलियन बेल्स थी। तो अभी तो हम रिवर्स गियर लगा के वापस जा रहे थे, अभी तो हमें उस सफ़र को तय करना है कि जिसमें ये रिकवर कर सके। और अगर ये हमने कर लिया तो हमारी पूरी टेक्सटाइल इंडस्ट्री, जिसकी डोमेस्टिक प्रोडक्शन उससे मुंसलिक है और जिसकी सारी एक्सपोर्ट्स उससे मुंसलिक है, वो भी इससे तरक्की पाएगा। तो लिहाजा ज़रात पे फोकस यकीनन हम सब चाहते हैं कि इस पर हो, लेकिन इसके हवाले से फाइनेंसिंग पर फोकस भी बेतहाशा अहम है। बहुत शुक्रिया। थैंक यू, इट वॉज इनक्रेडिबली इंफॉर्मेटिव एंड इंस्पायरिंग। I will now have the honor of inviting our esteemed chief guest Major General Shahid Nazir to the stage to enlighten us on the Green Pakistan initiatives. Organizers of DELFA, those who have gathered us here, ladies and gentlemen, it's a great honor and a privilege to present to you what this Green Pakistan initiative is, where do we stand today, and what we have as the roadmap where we want to go. Next, so DELFA, that is the dairy, agriculture, livestock, fisheries, and then the advanced technologies. Actually, Green Pakistan Initiative encompasses all. So this is a technology-driven, large-scale farming and livestock initiative, which will be basically focusing on joint ventures, mechanization, high efficiency irrigation systems and research and development. So these are the four areas on which the major focus of this initiative will be. How will it be done?
So if you see the lands which are available with the state, which are not under cultivation as of today, those are around 18,200 square kilometers. Put together, this area is larger than 42 countries of the world. So that is the area that we are actually not utilizing at the moment. We are cultivating about 60 million acres of land in Pakistan. And this is the area that we can tap because our population is increasing. So we have to do two things. In the horizontal plane, we have to increase the area under cultivation. And in the vertical plane, we have to enhance our productivity. How will that be done? So Pakistan is 79.6 million hectares land mass, out of which about 24.1 million hectares is under cultivation. And we still have 9.1 million hectares available in all provinces of Pakistan. So the primary objectives of this initiative are the land development and yield enhancement, biodiversity, creating the import substitutes from Pakistan, which is about $10 billion plus that we are importing at the moment, and then having a social impact, making the life of our citizens better through this Green Pakistan initiative. The strategy is to attract the foreign investors through good policies, have the domestic investors on board, carry out the self-cultivation, livestock, and then hand-holding of small farmers. They are about 95% of Pakistan's farmer community. This all put together is actually focused on two main things. Those are food security for Pakistan and creating the exportable surplus for Pakistan to creating and generating the foreign exchange that we direly need. So for this, Green Corporate Private Initiative Limited company was raised, and now this is SCCP registered company and works on the forum of SCCP. As far as Punjab is concerned, Punjab has already contributed about 800,000 plus acres in 18 districts of Punjab. The initiative has already been started there. So this is Cholistan, that is the desert, and here we have 734,000 acres of land. There are two main blocks. One is the eastern block marked in green, and then in orange we have the western block. So eastern block, the work has already started. During this season, we have already cultivated over 100,000 acres land with wheat, and now the land preparation is on for cotton and sunflower. Next, so these are those two blocks. So these blocks have been further divided into farms of 1,000 acres each. So the minimum farm size here is about 1,000 acres, so that once our financial institutions, they come, the investors have the bankable projects available to them. So smallest size is 1,000 acres, but there's no limit as far as the upper side is concerned. Next. So these are the companies which have already started doing. So this is the first cultivation that you can see in this video. So this is actually Cholistan. Just see the color of the crop and potential of this area. Ye pehle saal ki crop hai is area ke andar. Next. So there are certain other farms, those were not the best performing farms. So usme bhi thoda sa kaam hua. Next. Chaliye aage. Just come back. Now, these are the wastelands which were available to government of Punjab in last 76 years. Not even a single rupee has been achieved, earned from these lands. If you see, this is the study which has been carried out by no one else but Ferguson. The projections, in next about 20 years, the government of Punjab will get about 2.4 trillion rupees.
the first installment that the government is going to get from this futile land, once it is converted into fertile land, will be around 59 billion rupees. So that is the potential that we have. So if we are not harnessing this potential, the fault lies with us, not with someone else. Next. So in the second stage, we carried out an agreement and signed an agreement with government of Sindh on 19th of January. So now we have this Green Pakistan initiative in province of Sindh as well. Next. Aage chaliye. So same is the case with the erstwhile Fata. This is the Zarbalan where the tribes owned this land. So we have signed an agreement with them. So these lands will be brought under cultivation through them, and then these will be managed by them for times to come. So they are just being provided with the machinery, seeds, fertilizers, pesticides, above all, knowledge and credit. So they are provided that opportunity. Next. So this is in Balochistan. The project has already started. Kila Saifullah. Chalte jaiye. Next. We have same project in one project in Sibi, Loralai, Dasht, a wonderful potato, Avaran, a wheat. Next. Then comes the livestock. Livestock, without livestock, there cannot be any agriculture. So we have to actually have livestock as well as the agriculture side by side. So there are certain farms which are not performing well, so now those are being managed by private sector. We have just got those from government of Punjab, brought good private sector investors there, and now they are running these farms and turning these farms which were non-productive, non-performing into productive farms. Aage chaliye. Isi tarah Ekalur Court mein farm hai. Aage chaliye. This is a Jugeth Pir farm. Next. And then there is a Khairewala farm. So these four farms have been handed over to private sector now. So this is the public-private partnership. The private investors are managing these farms with good investment, good machinery, quality animals, and then above all, again, the knowledge and credit. So as regards fisheries, Pakistan did not have the aquaculture policy. It has been approved last month, and now the gazette notification has been issued. So this will have that kind of impact on our fisheries. So shrimp farming has started in Pakistan, the Rawa farm and the other players, they are also now there. Next. So taxation and duties. If you see, taxation and duties on fishery sector are ranging almost 60% plus. How can there be a sector which can have that kind of dividend? So this is being looked into now. Next. Likewise, the shrimp farming, the first cultivation will be in July 24 on these two farms, which are about 500 acres farms closer to Karachi. Next. Then comes the acquisition of technology. Chaliye. The first is the technology of sexed semen. So this technology, with the collaboration of ST Genetics, has been acquired. About 2.5 million sticks are being acquired, because if we want to develop our herd, there are two streams. We want to have dairy, or we want to have the fattening. So right from the outset, the herd development is based on this technology which is being used in the world. Next. Likewise, IFE Labs establishment. Next. Then import of animals. We see wonderful animals here on this exhibition. But now we are importing certain animals from Brazil and Australia. So the figures are there on the slide, if you see. So this will be actually to transform our local herd with the help of having wonderful insemination, and through artificial insemination, we will develop our herd. So the effort is to take this to the doorstep of our farmers. In livestock as well, we have the subsistence farmer. People have four or five animals at their home. They do not have the access
to these technologies. So these technologies have to be taken to the doorstep of our small farmers. Then creating the special economical zones. So that is the provision that we have within the system. So now we are undertaking these steps where these agriculture zones can be converted into special economic zones so that they can have those wonderful dividends of tax rebate and tax concessions and all those things. Next. So for this, actually, this is the facility that we have established. Just see what all can be done through this facility. So this facility has been established in Pindi. You can have your farm on your palm. The complete Punjab province has been now digitized. We are now focusing on Sindh, Balochistan and KPK. So these are the technologies of 21st century. We have to live like humans of 21st century. Only then we will be able to feed our growing population, which is likely to reach about 450 million by year 2050. We have to gear up now and we have to plan on those lines. Water is yet another issue. So as far as water is concerned, next. So in this desert, a pipeline-based water project has been conceived at a cost of about 35 billion rupees with the help of Michigan State University's professors and a team of experts and then the Chinese collaboration. So these are the kinds of pipes which are going to be there for transportation of water. Next. So these are the investment opportunities. People can come and invest in farm mechanization projects, value addition projects, solar-based energy projects, high-efficiency irrigation system projects, infrastructure development projects, and many more projects. So there's a whole range of investment and opportunities which are there, so people can come and join that. Next. So these are the envisaged dividends. We'll have around 2,000 plus large-scale farms against just few farms as of today. It will generate job opportunities for more than about 3 million people, $2 to $3 billion foreign direct investment. We will become, inshallah, from food importer to food exporter, value addition facilities, and then above all, a social uplift and economic revival of Pakistan through agriculture. Next. So the final thought. Ladies and gentlemen, we have to modernize, we have to mechanize, and we have to maximize the agri potential of Pakistan. I thank you very much. Thank you. We are grateful for the opportunity to learn from you and look forward to implementing your valuable insights. Now I request Mr. Shahid Nazir, Hilal-e-Imtiaz Military, to present a memento to the honorable speakers. I also request
Mr. Ahmed Faisal, Senior Vice President DALFA, and Mr. Haji Abdul Jabbar Qadri, President DALFA, to join our chief guest as the memento is being given to our speakers. Please. Mr. Khizr Parvez, CEO, SCDF. I request Brigadier Nayyar to join, please. Next, Mr. Awais Mir, CEO, Dynamic Engineering and Automation. Mr. Rabit Kamal, Director, ACFID. ग्रुप फोटोग्राफ्स के लिए डेल्फा स्टैंडिंग कमेटी के तमाम मेंबर्स आते हैं इसी वजह से। I request committee members of DALFA to please join for a photographic session, please. I request Mr. Ahmed Faisal, Senior Vice President DALFA, and Mr. Haji Abdul Jabbar Qadri, President DALFA, to present a memento to the chief guest and Zuhair Nasir, CEO, Badar Expo Solutions. ये हो जाए फिर मैं बोल रही हूँ। Let's begin our first session where we'll be hearing from our esteemed speakers sharing their invaluable insights regarding financing and investment opportunities for farmers. I will have the privilege to invite Mr. Nadeem Khanzada, Senior Joint Director, ACNFID, State Bank of Pakistan. He will enlighten us on financial strategies and credit guidelines in agriculture farming. Thank you very much. अभी तक के जो भी सेशन हुए थे आपने देखा होगा कि उसमें ओवरऑल एक स्ट्रेटजी की बात हुई, पॉलिसी की बात हुई, नेशनल गोल्स को अचीव करने की बात हुई। अब जो अगले आने वाले सेशन जिसमें मेरा सेशन भी शामिल है वो हम बात कर रहे होंगे फाइनेंसिंग के ऊपर और उन प्रोडक्ट्स के ऊपर और उन स्कीम्स के ऊपर जो अवेलेबल भी हैं और जिसकी इंफॉर्मेशन अगर फार्मर्स के पास मौजूद हो, एंटरप्रेन्योर के पास मौजूद हो तो वो बेहतर तरीके से उसका फ़ायदा भी उठा सकता है। अभी तक के जो चैलेंजेस बताए गए थे और उसमें एक चैलेंज ये भी है कि फार्मर्स के पास या उस बिजनेसमैन के पास जो एग्रीकल्चर और लाइफ स्टॉक में काम कर रहा है उस स्कीम्स के बारे में, उन प्रोडक्ट्स के बारे में मालूमात अवेलेबल नहीं है। तो हम स्टार्ट करते हैं उस उन स्कीम्स के बारे में जो ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल हैं और उनका फ़ायदा किस तरह फ़ायदा फार्मर्स तक, एंटरप्रेन्योर तक पहुंचाया जा सकता है। अब ये स्कीम जो भी है डेफिनेटली जैसे मैंने बात की है कि बैंक अपनी प्रोडक्ट की सूरत में, अपनी सर्विसेज की सूरत में पहुँचा रहा होता है, लेकिन सिर्फ एक स्टेक होल्डर इस पूरे
मैकेनिज्म को मैनेज नहीं कर सकता। इसमें बाकी स्टेक होल्डर्स जिसमें एक्सटेंशन डिपार्टमेंट भी शामिल हैं, फार्मर्स एसोसिएशन भी शामिल हैं, वो इस मैसेज को, इन स्कीम्स को आगे पहुंचा सकता है। नेक्स्ट, ये ओवरऑल इकोनॉमी की बात की हमने, कहा 8.2 फार्म हाउस होल्ड हैं, ये भी एक ज़रा पुराना सेंसस का डेटा है। 3 मिलियन आउटस्टैंडिंग बॉरोवर्स अभी बैंकों के मौजूद हैं। अभी हमने बात की थी कि ओवरऑल जो डिमांड क्रेडिट की जो हमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट से मिलती है वो 3.7 ट्रिलियन की है, और इसके अलावा जो 46 फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं जो फाइनेंसिंग प्रोवाइड कर रहे हैं, और इस साल का कोई टारगेट जो है हमारा है वो 2.2 ट्रिलियन का टारगेट है। ये मैं पूरे सेक्टर की बात कर रहा हूँ, पूरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की बात कर रहा हूँ। नेक्स्ट, इस दिसंबर तक हम कहाँ खड़े हुए हैं, कोई 1.1 ट्रिलियन की फाइनेंसिंग बैंकों ने की है, और उसमें आपने देखा होगा, आप देख रहे हैं कि कोई लाइफ स्टॉक सेक्टर भी है, क्रॉप सेक्टर भी है, पोल्ट्री भी है, और उसका शेयर भी देख रहे होंगे कि किस तरह 1.1 ट्रिलियन मुख्तलिफ सेक्टर्स में फाइनेंस हुआ है। अब हम कुछ स्कीम्स की तरफ बात करेंगे जो इस वक्त अवेलेबल हैं, गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है और सब्सिडाइज स्कीम है, और उसको फार्मर्स तक पहुंचाने के लिए फार्मर्स एसोसिएशन भी अपना रोल प्ले कर सकती है, गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट एक्सटेंशन डिपार्टमेंट भी अपना रोल प्ले कर सकते हैं, और यहाँ पर मौजूद जो फार्मर्स साथी हैं वो भी अपने दोस्तों तक, अपने साथियों तक और ख़ुद भी इसका फ़ायदा उठा सकते हैं जी। नेक्स्ट जी, ये आपने देखा होगा कि एक इस वक्त स्कीम अवेलेबल है फार्म मैकेनाइजेशन के ऊपर, और इस फार्म मैकेनाइजेशन की स्कीम को अभी रिसेंटली वो एंड हो गई थी दिसंबर में, लेकिन इसको दोबारा एक्सटेंड कर दिया गया है, फॉर अप टू जून तक के लिए इसको एक्सटेंड किया गया है। इस स्कीम में आप देख रहे होंगे कुछ 6 तरह की मशीनें हैं, जिसमें ट्रैक्टर भी शामिल हैं, थ्रेशर भी शामिल हैं, प्लांटर शामिल हैं, मोबाइल ग्रेन ड्रायर शामिल हैं, सोलर ट्यूबवेल शामिल हैं। ये वो मशीनरी है जिस पर बैंक फार्मर को और कॉर्पोरेट्स को भी 7 साल तक के लिए फाइनेंसिंग दे सकता है, सिर्फ 7% पे, यानी एंड यूज़र रेट जो है वो 7% पे इस स्कीम का फ़ायदा दिया जा सकता है, और इसमें एक इंडिविजुअल 30 मिलियन तक का लोन ले सकता है। तो ये गवर्नमेंट की सपोर्टेड स्कीम है और इसका फ़ायदा फार्मर इन मशीनों को लेकर हासिल कर सकता है, और इसमें एक और भी क्रेडिट गारंटी की इसमें एडवांटेज भी शामिल है कि 25% तक का इसमें जो क्रेडिट रिस्क कवरेज भी इसमें शामिल है, तो 7 साल तक के लिए स्कीम अवेलेबल है। तो लेकिन ये जून 24 में स्कीम एंड हो जाएगी, तो जो भी हमारे फार्मर्स हजरात हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो इस स्कीम से फ़ायदा उठाना चाहते हैं वो ले सकते हैं। नेक्स्ट, एक और स्कीम जो गवर्नमेंट ने अभी करंटली अवेलेबल है वो है प्राइम मिनिस्टर यूथ बिजनेस एंड एग्रीकल्चर लोन्स। इसमें वो फार्मर हजरात जो 45 साल तक की उम्र रखते हैं वो इसका फ़ायदा उठा सकते हैं, और उसमें 3 टीयर्स हैं। पहला टीयर आप देख रहे होंगे वो टीयर है जो कमर्शियल बैंक, माइक्रो फाइनेंस बैंक के ज़रिए, इंस्टीट्यूशंस के ज़रिए फाइनेंसिंग प्रोवाइड कर रहा है, और ये इंटरेस्ट फ्री लोन है, इस पर 0% मार्कअप है, और 5 लाख तक का लोन फार्मर बगैर इंटरेस्ट दिए 0% मार्कअप पे ले सकता है बैंकों से। इसकी जो सेकंड कैटेगरी आप देख रहे होंगे टीयर 2 की कैटेगरी, टीयर 2 में थोड़ा सा मिडल लेवल का फार्मर जो कोई 1.5 मिलियन तक 15 लाख तक का लोन ले सकता है, और वो भी बहुत कम मार्कअप पे, आप देख रहे होंगे कि 5% पे वो ये लोन हासिल कर सकता है, और उसमें सारे सेक्टर शामिल हैं, उसमें क्रॉप सेक्टर भी शामिल है, लाइव स्टॉक भी शामिल है, पोल्ट्री भी शामिल है, ये सारे सेक्टर उसमें शामिल हैं, तो इसका बेनिफिट उससे वो हासिल कर सकता है। जो टीयर 3 है आप उसमें देख रहे होंगे, टीयर 3 में तकरीबन 75 लाख तक का लोन दिया जा सकता है, 7.5 मिलियन तक का लोन सिर्फ 7% मार्कअप पर लिया जा सकता है, और इसमें भी वो सारे सेक्टर जो एग्रीकल्चर से ताल्लुक हैं, फॉर्म सेक्टर, नॉन फॉर्म सेक्टर, मशीनरी, सारा
इससे कवर हो सकता है। तो ये स्कीम भी रनिंग स्कीम है, इसमें बैंकों को हमने असाइनमेंट्स भी दिए हुए हैं, टारगेट्स भी दिए हुए हैं, तो ये रनिंग स्कीम का भी फ़ायदा बैंक उठा सकते हैं। नेक्स्ट, ये स्कीम आप देख रहे होंगे, मॉडर्नाइजेशन ऑफ एसएमईज, इसमें एग्रो बेस्ड एसएमईज भी शामिल हैं। ये स्कीम भी स्टेट बैंक सिर्फ 6% एंड यूज़र रेट पे बैंकों के ज़रिए फराहम कर रहा है। जो भी एसएमईज हैं उनमें एग्रो बेस्ड एसएमईज भी शामिल हैं, वो अपनी बिजनेस को मॉडर्नाइज करने के लिए, अपने एसएमईज को मॉडर्नाइज करने के लिए इस स्कीम का बेनिफिट उठा सकते हैं। और इसमें आपने देख रहे हैं कि जो छोटी एसएमईज हैं वो 25 मिलियन तक का बेनिफिट ले सकते हैं, और जो बड़ी मीडियम लेवल के इंटरप्राइज हैं वो 200 मिलियन तक का फाइनेंसिंग लिमिट इसमें ले सकते हैं। और ये 6% पे, जिस तरह मैंने बताया कि 6% पे बैंक ऑफर कर रहा है। नेक्स्ट, ये भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है, क्योंकि सबसे बड़ा जो फार्मर को मसला होता है वो उसकी प्रोड्यूस की स्टोरेज का मसला होता है। इसके अलावा जो लाइव स्टॉक का सेक्टर है या फिशरीज में, उसमें कोल्ड स्टोरेज की बड़ी अहमियत है। तो ये वो स्कीम है जिसका फ़ायदा फार्मर भी उठा सकता है, लाइव स्टॉक एंटरप्रेन्योर भी उठा सकता है, वो अपने लिए स्टोरेज भी बना सकता है, स्टोरेज के साथ साथ कोल्ड स्टोरेज का फ़ायदा भी उठा सकता है। इसमें साइलोज पे भी फाइनेंसिंग एक फार्मर, एक एंटरप्रेन्योर हासिल कर सकता है। ये स्कीम 10 साल के लिए फाइनेंसिंग ले सकती है, और उसमें 2 साल तक ग्रेस पीरियड है, यानी आपको 2 साल तक मार्कअप नहीं देना है, 2 साल के बाद आपका मार्कअप शुरू होगा। और इसमें आप देख रहे होंगे कोई 500 मिलियन तक का आप फाइनेंसिंग लिमिट ले सकते हैं। तो ये सिर्फ 6% पे ये स्कीम अवेलेबल है, और ये इस वक्त भी ऑपरेशनल स्कीम है। इसका फ़ायदा फार्मर और एंटरप्रेन्योर, एग्री बिजनेस, सारे लोग इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो ये स्कीम में गुंजाइश भी है, और स्टोरेज की फैसिलिटी फार्मर हासिल कर सकते हैं। नेक्स्ट स्कीम पे जाइए जी। जिस तरह भी पहले डायरेक्टर साहब ने भी जिक्र किया था कि वुमेन को इनक्रेज करने के लिए कि वो भी अपनी एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स को बढ़ाएं और अपने कारोबार में इन्वेस्ट करें, उनके लिए भी एक फाइनेंसिंग स्कीम है जो सिर्फ 5% पे अवेलेबल है। यानी 5% पे कोई भी वुमेन एंटरप्रेन्योर अपने एग्री रिलेटेड या अदर बिजनेसेस के लिए भी फाइनेंसिंग हासिल कर सकती हैं। और इसमें आपने देखा होगा लिमिट नज़र आ रही है, आपको 5 मिलियन तक का लोन वो हासिल कर सकते हैं, और इसमें रिस्क कवरेज भी शामिल है कि इनकेस अगर किसी वजह से उनके कारोबार में कोई फेलियर आ जाता है तो उसमें रिस्क कवरेज भी शामिल है। तो ये वो फैसिलिटी है जिसमें कोई भी वुमेन, वो रूरल वुमेन हो या अर्बन वुमेन हो, जो एग्रीकल्चर में, लाइव स्टॉक में, डेयरी में, फिशरीज में, कहीं भी अगर वो अपनी इन्वेस्टमेंट करना चाहती है तो वो इसका फ़ायदा उठा सकती है। नेक्स्ट, इसके अलावा जिस तरह हमने बात की कि जहाँ क्रॉप को बहुत सारे क्लाइमेटिक चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, वहाँ पर जो नेचुरल डिज़ास्टर या हैवी रेन्स या कोई भी नेचुरल क्लाइमेटी की वजह से अगर नुकसान होता है, तो गवर्नमेंट की ये स्कीम भी एक स्टेट बैंक मैनेज कर रहा है, जिसमें जो 5 क्रॉप्स हैं, जिसमें कॉटन, राइस, शुगर केन, मेज, वीट, इन क्रॉप में अगर कोई किसी बैंक का कोई फार्मर अगर उसको लॉस हो जाता है किसी भी नेचुरल क्लाइमेटी की वजह से, तो वो इस इंश्योरेंस कवरेज के ज़रिए उसका लोन जो है वो इंश्योरेंस कंपनी बेयर कर लेती हैं। और सबसे इसकी अच्छी बात यह है कि इसका प्रीमियम छोटे फार्मर को, जो 25 एकड़ तक का फार्मर है, उसको बेयर नहीं करना पड़ता, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इसका इंश्योरेंस प्रीमियम खुद बेयर कर रही है। तो इससे उसकी क्रॉप की हिफाजत भी हो जाती है और वो आने वाले नुकसान से भी बच जाता है। अच्छा, नेक्स्ट, ये एक और स्कीम जो लाइव स्टॉक के हवाले से, और यहाँ के लाइव स्टॉक के फार्मर्स को देख कर यकीनन खुश भी होंगे कि गवर्नमेंट लाइव स्टॉक इंश्योरेंस में भी सपोर्ट कर रही है फार्मर को, कि अगर जो कोई छोटा फार्मर है और उसके 10 जानवर के लिए उसने बैंक से फाइनेंसिंग लिए, इन केस अगर उसका कोई जानवर मर जाता है किसी भी बीमारी की वजह से, किसी भी नेचुरल डिज़ास्टर की वजह से, तो उसका ये जानवर भी इंश्योर्ड है और गवर्नमेंट इसका इंश्योरेंस प्रीमियम भी खुद बियर कर रही है।
यानी 10 जानवर तक का जो भी प्रीमियम होगा वो गवर्नमेंट अपने अखराजात से बेयर कर रही है, और फार्मर को अगर कोई नुकसान होता है तो उस सूरत में इसका ये जो लॉस है जो बैंक से लोन पे उसने लिया हुआ है वो भी इसमें कवर हो जाएगा। तो ये वो स्कीम है जो अवेलेबल है, ऑपरेशनलाइज है, इसका फ़ायदा लिया जा सकता है। और यहाँ पर जो एसोसिएशन मौजूद है या प्लेटफॉर्म मौजूद है, इसके ज़रिए मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसकी इंफॉर्मेशन पहुँचाएँ और इसका बेनिफिट जो आम छोटा फार्मर है वो भी ले सकता है इसको, और बैंक भी इसको डिसमिनेट करने में अपना रोल प्ले करें। जी बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you for providing us with valuable perspectives on agricultural farming. I will now have the honor to request Mr. Ikramullah Qadri, Executive Vice President and Head of Agriculture Business at the National Bank of Pakistan, to come forward and share his perspectives on the same. Bismillahirrahmanirrahim. Honorable Major General Shahid Nazir Hilal Imtiaz, Honorable Abid Kamar Saab, Director, Agriculture Cadet, Mansoor Rizvi Saab, and my other guests, Assalamu Alaikum. Actually, कल से जो discussions चल रहे हैं यहाँ पर उसमें कुछ financing की बातें, कुछ agriculture की बातें, बहुत सारे issues discuss हो चुके हैं, और especially आज जो director SCFID आबिद साहब ने अपनी स्पीच में कुछ चीज़ें हमें गोश गुजार की वो बहुत ही सेक्टर के लिए इम्पोर्टेंट थी, जिसमें मैंने कुछ चीज़ों को हाईलाइट करके हम आगे चलेंगे। तो जो आज इस करंट जो सिचुएशंस चल रही है तो उसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट इज़ द फूड सिक्योरिटी एंड सेकंड इज़ द क्लाइमेट चेंज, और इन बिटवीन दीज टू थिंग्स अगर हम रहते हुए हम ये सोचें कि इसमें फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का क्या रोल है और फार्मिंग कम्युनिटी, कॉर्पोरेट सेक्टर्स एंड जो इंडिविजुअल फार्मर्स हैं उनके लिए बैंकिंग सेक्टर क्या कर सकता है, तो उसमें जो नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का जो रोल है मैं चंद स्लाइड से वो मैं पेश करना चाहूँगा। प्लीज़ नेक्स्ट स्लाइड पे अगर आ जाए तो जी, इसमें क्विकली जस्ट मैं बता दूं कि अगर नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान को देखें तो इस वक्त पाकिस्तान की एग्रीकल्चर सेक्टर में सबसे लीडिंग बैंक है, चूँकि 23 फाइनेंशियल ईयर में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान को एज़ पर द स्कोरिंग मॉडल नंबर 1 का दिया हुआ था। देन अगर बिग 5 बैंक्स में देखें तो नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का जो टोटल पोर्टफोलियो है 42% पोर्टफोलियो ऑफ द बिग 5 कमर्शियल बैंक्स में, एंड उसके बाद अगर हम टोटल इंडस्ट्री में देखें तो 14% जो पोर्टफोलियो है नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास है, और उसमें हमारे पास तकरीबन 1500 ब्रांचें हैं जिसमें सबसे ज़्यादा 61% 911 ब्रांचेस आर दी रूरल बेस्ड ब्रांचेस एंड एग्रो बेस्ड ब्रांचेस एग्रीकल्चर ब्रांचेस, जिसमें जैसे आबिद साहब का कंसर्न था कि हमें सबसे ज़्यादा जो हमें अपने फुटप्रिंट्स प्रोवाइड करने चाहिए वो हमें रूरल एरियाज़ में करने चाहिए। तो इसमें मज़ीद हम आगे जा रहे हैं SEOs की हायरिंग के लिए जा रहे हैं, और इसमें इंशाल्लाह बाय द नेक्स्ट ईयर हमारी तकरीबन 50% ब्रांचों में हर ब्रांच में एक SEO जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का स्लोगन है उसके हिसाब से हर ब्रांच में एक एग्रीकल्चर कैडेट ऑफिसर होगा, और उसके अलावा कॉर्पोरेट सेक्टर्स के लिए स्पेशली जो हमारे ग्रीन इनिशिएटिव के लिए जो नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का फ्यूचर इनिशिएटिव है उसमें हम एक स्पेशली कॉर्पोरेट हेड के लिए और कॉर्पोरेट सेक्टर के लिए एग्री कॉर्पोरेट के लिए
हम अलग रिसोर्सेज मार्केट से डेप्यूट करेंगे जो कारपोरेट्स के साथ मिलके और कारपोरेट्स को एंगेज करेंगे और उसमें फाइनेंसिंग के लिए कोई अपॉर्चुनिटीज फाइंड आउट करेंगे। नेक्स्ट प्लीज। ये हमारे टोटल नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का सेगमेंट्स एडवांसेस का अगर इसमें भी हम देखें तो तकरीबन कोई जैसे आबिद साहब ने बताया कि वो कंज्यूमर 10% है, बाकी बैंक्स का मुझे पता नहीं है, लेकिन नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का तकरीबन 9% टोटल पोर्टफोलियो का एग्रीकल्चर के पास है। और इसमें सबसे जो बेहतर बात ये है कि हमारी रूरल नेटवर्क की वजह से तकरीबन जो स्मॉल फार्मर्स हैं, जो स्मॉल फार्मर्स हैं विदाउट कोलेट्रल के लें या अगर सिक्योरिटी ऑफ द गोल्ड के लें, सबसे ज़्यादा वो कमर्शियल बैंक्स में नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास होल्ड करते हैं। नेक्स्ट प्लीज। दिस इज़ द ट्रेंड। अगर हम देखें तो विद इन द लास्ट 5 years NBP का 121% ग्रोथ है। ये एग्रीकल्चर फाइनेंसिंग की हम बात कर रहे हैं। और हम चूँकि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने एक अंडरसर्व्ड रीजन्स के लिए चैम्पियन बैंक मॉडल एक दिया हुआ था जिसमें नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान को AJK में एज अ चैम्पियन बैंक वहाँ डेप्यूट किया हुआ है। और वहाँ उसमें चैम्पियन बैंक में नेशनल बैंक एज अ आर्म ऑफ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान काम करता है और वहाँ पर जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं उनको हम साथ लेकर चलते हैं। और वहाँ के जो हमारे टारगेट्स थे AJK के, वो सिंस लास्ट ईयर नेशनल बैंक और विद अदर बैंक्स मोर देन 200% 300% अचीव हो रहे हैं। तो दिस इज़ गुड इनिशिएटिव ऑफ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। और इस तरीके से बाकी जो हमारे प्रोविंसेस हैं उनमें भी मुख्तलिफ बैंक्स काम कर रहे हैं। वो हमारे दूसरे दोस्त जब आएंगे तो आई थिंक वो आपको इसके ऊपर ब्रीफ करेंगे। नेक्स्ट प्लीज। ये हमारी कुछ स्कीम्स हैं, इसमें चूँकि तकरीबन कोई 30+ प्रोडक्ट्स हैं नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास जो स्मॉल फार्मर्स से लेकर कॉरपोरेट तक सबको हम इंगेज कर सकते हैं। और इसमें लिंकेजेस हैं और प्लस में सबसे इम्पॉर्टेंट जो नदीम साहब ने भी डिस्कस किया, क्रॉप लोन इंश्योरेंस एंड लाइव स्टॉक इंश्योरेंस। जो इसमें सबसे ज़्यादा इशू है वो वही अवेयरनेस का इशू है। अवेयरनेस चूँकि हमारे फार्मर्स को पता नहीं होता, तो उसके लिए जो हम वे फॉरवर्ड में हम जाएंगे तो मैं बताऊंगा कि हम क्या उसमें कर सकते हैं। तो ये हमारे प्रोडक्ट्स हैं और लिंकेजेस हैं और स्कीम्स हैं। नेक्स्ट प्लीज। अच्छा, अभी जो सबसे इम्पोर्टेंट प्रॉब्लम है इस फाइनेंशियल सेक्टर का, दिस इज़ व्हिच इज़ द आर्थी इनफॉर्मल सेक्टर। अगर हम 8.2 मिलियन फार्म हाउस होल्ड्स की बात करें, जो कि अनफॉर्चुनेटली हमारे पास जो डेटा है वो 2010 सेंसिस का है, उसके लिए भी हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को रिक्वेस्ट करेंगे कि उस सेंसिस को अगर अपडेट किया जाए। चूँकि ये एग्रीकल्चर की सेंसिस नॉर्मली आफ्टर 10 ईयर्स होती है और 2010 के बाद ये एग्रीकल्चर सेंसिस नहीं हुआ है, तो स्टिल जो हमारे पास नंबर्स है वो 8.2 मिलियन के आ रहे हैं। तो उसमें अगर देखें तो जैसे कल DG साहब ने अपनी स्पीच में बताया था कि 75% जो फाइनेंसिंग इस वक्त हो रही है वो इनफॉर्मल सेक्टर दे रहा है। तो दिस ईयर इस नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का जो स्लोगन है वो ये है कि हमें उन फार्मर्स को जो उस इनफॉर्मल सेक्टर में जकड़े हुए हैं उनको वहाँ से निकालना है। उनके लिए मुख्तलिफ हमारे पास सॉल्यूशंस है। जो हम सॉल्यूशंस को लेकर जाएंगे तो सबसे पहला सॉल्यूशन हमारे पास डिजिटल एप्लीकेशंस एंड डिजिटल लर्निंग की तरफ हम जाएंगे, जिसमें जो स्मॉल फार्मर है उसको आसान शराइत पे नेशनल बैंक की तरफ से कर्जे मुहैया किए जाएं। सेकेंडली एक हम एम्बेसडर प्रोग्राम स्टार्ट करेंगे, जिसमें जैसे बहुत सारे हमारे कोलीग्स ने जिक्र किया कि अवेयरनेस का इशू है, तो अवेयरनेस के लिए हमने एक अपना एक मॉडल बनाया हुआ है जिसमें हम एक एम्बेसडर प्रोग्राम लेके आ रहे हैं। हम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ के साथ मिलके और इस प्रोग्राम को लेके जाएंगे, जो हमारे जितने भी हमारे पाकिस्तान के रूरल एरियाज हैं वहाँ पर एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स की अवेयरनेस होगी। थर्ड इज़ द वैल्यू चेन। वैल्यू चेन के ऊपर काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स हैं और उनको आसान शराइत में बनाए जाएंगे। और फोर्थ एंड द इम्पॉर्टेंट प्रोडक्ट इज़ के हाउ वी कैटर द आर्थीज। आर्थीज के साथ इसके लिए हम एक प्रोडक्ट बनाएंगे जो इनफॉर्मल सेक्टर से उस फार्मिंग कम्युनिटी को निकालने में मदद देगा हमारी बैंक को।
लास्ट वन इज द मार्केटिंग, मार्केटिंग अवेयरनेस, कैपेसिटी बिल्डिंग, उसमें हमने इस साल पूरा प्लान किया हुआ है जिसमें हमारे जितनी भी एग्रीकल्चर ब्रांचेज हैं या कॉरपोरेट ब्रांचेज हैं वहाँ पर हर ब्रांच मैनेजर को या हर स्टाफ को एग्रीकल्चर की ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि अगर वहाँ पर एग्रीकल्चर क्रेडिट ऑफिसर अवेलेबल नहीं है तो वो अगर फार्मर वहाँ आता है तो उसको एंटरटेन किया जाए, उसको एंटरटेन किया जाए। और इसके लिए हमने यहाँ हेड ऑफिस में एक प्रॉपर मॉनिटरिंग यूनिट का क़याम किया है जो मंथली, वीकली एंड क्वार्टरली बेसिस पे उसको मॉनिटर करेगा। और उससे इंशाल्लाह जो इस साल का हमारा टारगेट है कि नंबर ऑफ बोरोस को ज़्यादा से ज़्यादा हम इंडक्ट करेंगे और कोशिश होगी कि उसमें 80% हमारे स्मॉल फार्मर्स इंडक्ट हो। थैंक यू वेरी मच। Thank you for sharing your expertise with us and enriching our discussion on agriculture financing and banking. I am pleased to invite Mr. Sayed Aftab Ali Shah, Head Non-Crop Products, HPL Agriculture Banking, to share his insights with us on agriculture banking. Assalamu alaikum ji. ऑनरेबल चीफ के साहब, डायरेक्टर स्टेट बैंक, तमाम हजरात और तमाम बहनें और स्पेशली प्रोग्रेसिव फार्मर्स और जो है कि काश्तकार भाई, अस्सलाम वालेकुम। बेसिकली आज का जो हमारा मौजू है एग्रीकल्चर फाइनेंसिंग, उसके हवाले से जो है कि मैं बताने से पहले मुल्क में जो है कि हमारी जो है कि एग्रीकल्चर या ज़रात की जो है कि क्या जो है कि हमारी जिस तरह रीढ़ की हड्डी पे की तरह काम करता है, जिसमें 23% जो है कि हमारा GDP का शेयर है। और इसमें जो है हम अगर देखते हैं कि इसमें जो है कि हमारे अगर बात करते हैं एग्रीकल्चर प्रोड्यूस की, तो उसमें जो है कि हमारे तकरीबन जो है कि फसलों की बात करें, जिस तरह एक हमारे जो है कि मौजूद जो है कि खजर साहब ने बताया कि हमारा जो है कि लाइव स्टॉक जो है कि तकरीबन उसमें है थर्ड जो है कि मिल्क प्रोड्यूसिंग कंट्री हैं। और इसी तरह अगर हम क्रॉप्स की बात करते हैं तो क्रॉप्स में जो है हमारे पास अगर हम बात करते हैं गंदम की, कमाद की, तो आठवें और नवें नंबर पे हैं। अगर बात करते हैं हम चावल की और जो है कि उसकी तो इस पर हम नौ जी अच्छा माइक थैंक यू। तो अब इससे जो है कि जो हमें लग रहा है, जो हम मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि इतनी बड़ी जो है कि हमारे पास जो है कि अल्लाह ताला के फजल से हमारे पास ज़रख़ ज़मीन है, काश्तकार भाई हैं, और इससे ज़्यादा भी अल्लाह ताला ने हमें पोटेंशियल दिया हुआ है कि जिससे हम फ़ायदा ले सकते हैं। तो अच्छा, इसके लिए जो है कि हमारे जितने भी काश्तकार भाई होते हैं उनको जो ज़रूरत होती है वो बेसिकली होती है फाइनेंसिंग की। तो फाइनेंसिंग के हवाले से HBL की अगर मैं बात करूँ तो HBL प्रेजेंटेशन अगर इस पर नेक्स्ट स्लाइड पर अगर आप प्लीज़ चले जाएँ, अगर बात करते हैं HBL की एग्रीकल्चर बैंकिंग की, तो HBL एग्रीकल्चर बैंकिंग के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह लीडिंग कमर्शियल बैंक जो है काम कर रहे हैं। और इस पर जो है कि बहुत बड़ा जो है कि हमारे पास फील्ड फोर्स है, जो कि हमारे एयर फोर्स जो है कि फील्ड में काम कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, अगर हम बात करें गवादर से लेकर गिलगित तक मुख्तलिफ जो है कि शहरों में। और एक रोबस्ट मैकेनिज्म होने के साथ साथ जो है कि हमने जो है कि अल्हम्दुलिल्लाह इस पर जो है कि विनर बैंक रहे हैं, बेस्ट बैंक रहे हैं एग्रीकल्चर फाइनेंसिंग के हवाले से। और इस पर हमने जो है कि मुख्तलिफ जो है कि एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स ऑफर कर रहे हैं। अगर नेक्स्ट स्लाइड काइंडली शेयर करें, अच्छा इस पर हमारे पास दो वर्टिकल हैं, मैं बताना चाहूँगा चीफ गेस्ट साहब को कि एक तो हम काम करते हैं कि प्योर फार्मर फाइनेंसिंग के हवाले से, दूसरा हम बात करते हैं कि वो हमारे हजरात जो कि वैल्यू चेंज में इंगेज हैं, वो जो कि एग्रीकल्चर की जी वैल्यू चेन पे काम करते हैं SMEs के हवाले से, या जो है कि उस पर फर्दर वैल्यू एडिशन कर रहे हैं। तो इस पर जो है कि प्रोग्राम बेस्ड लैंडिंग की बात करें तो इस पर हमारे पास जो है कि क्रॉप के लोन हैं, उसके साथ हमारे पास पोल्ट्री के हैं, फिशरी के हैं, डेयरी के हैं, और फार्म मैकेनाइजेशन के हैं, और EWR फाइनेंसिंग है। और इसी तरह अगर वैल्यू चेन में बात करें तो हम जो वो खासकार या जो है कि प्रोग्रेसिव फार्मर जो कि 15 मिलियन से ज़्यादा का लोन और मुख्तलिफ कोई वैल्यू एडिशन पे काम कर रहे हैं तो उनके साथ काम करें। अगली स्लाइड अगर आप काइंडली स्लाइड, पर्टिकुलरली क्योंकि आज का हमारा ज़्यादा फोकस जो है कि डेयरी के हवाले से था तो मैं तमाम प्रोडक्ट्स बताऊँगा, मगर इसमें बताना चाहूँगा कि बैंक्स किस तरह से जो है कि वो माली मुआवनत करते हैं फार्मर्स की, और कौन से कर्जा जात हम उनको दे सकते हैं। तो डेयरी एंड लाइफ स्टॉक फाइनेंसिंग में हम जो है कि दो तरह के कर्जा जात देते हैं, एक होता है वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट जिसको रनिंग फाइनेंस हम कहते हैं, दूसरा होता है टर्म फाइनेंस जो कि उसको जो है कि परचेज ऑफ एनिमल के हवाले से।
अच्छा, वर्किंग कैपिटल में जो हम दे रहे हैं वो हम कहते हैं कि जी उनको वंडा, राशन, चोकर, यानी कि जो उनकी फीड की अखराज आते हैं उनमें माली मुआवनत या सपोर्ट के लिए हम पैसे देते हैं, उसके साथ मेडिसिन और जो है कि ओवरहेड एक्सपेंसेस जो होते हैं उनके मिसलियंस एक्सपेंस वगैरह, उसके लिए हम जो है कि रनिंग फाइनेंस देते हैं। दूसरा होता है परचेज ऑफ एनिमल। अच्छा, इस पर जो है कि हम डेयरी जो है कि फाइनेंसिंग में हम करते हैं कि वो फार्मर हजरात जो कि मीट में या जो है कि डेयरी सेक्टर में करना चाह रहे हैं या ब्रीडिंग पर्पज, तो उन तीनों में देते हैं, जिसमें हम परचेज ऑफ एनिमल में कहते हैं कि वो डेयरी एनिमल्स ख़रीदना चाह रहे हैं, चाहे वो लोकल ब्रीड्स हों या वो इम्पोर्टेड ब्रीड्स हों, दोनों में माली मामलत कर रहे हैं, और मीट पर्पज़ के लिए जिसको हम कहते हैं कि काउस, तो उनकी परचेज़ के लिए और गोट एंड शीप के हम जो है कि माली मामलत कर रहे होते हैं। अगली स्लाइड प्लीज़। अच्छा, इसके साथ साथ जो है कि हम दूसरी प्रोडक्ट अगर बात करें पोल्ट्री, तो पोल्ट्री में तो पूरा हम जो है कि इस पर कहते हैं कि जी रनिंग फाइनेंस में हम डे ओल्ड चिक, एक दिन के चूज़े से लेकर जिसका जो है कि एक्सपेंस आखिर तक जो होता है उसमें हम उसका डे ओल्ड चिक के एक्सपेंसेस में, फीड में, मेडिसिन में, ओवरहेड एक्सपेंसेस में हम उसको सपोर्ट करने के लिए अखराजात दे रहे होते हैं। दूसरा होता है फ़िशरीज़। अच्छा, फ़िशरीज़ में जो है कि इनलैंड फ़िशरी और मरीन फ़िशरी हम इन पर जो है कि कर रहे हैं फाइनेंसिंग, और जो है कि इस पर हमारा जो है कि इनलैंड के हवाले से अगर बात करें वर्किंग कैपिटल में, तो हम कहते हैं सीडलिंग, यानी कि एक उंगली की बालिश जो कहते हैं कि 3 सेंटीमीटर का बच्चा जिसको फिश सीड कहते हैं, उससे लेकर उसकी जो है कि एक्सपेंसेस के हवाले से, मेडिसिन के हवाले से, ओवरहेड एक्सपेंसेस तमाम को सपोर्ट करने के लिए, वर्किंग कैपिटल नीड्स जो फार्मर्स हैं उनको पूरा करने के लिए फाइनेंसिंग कर रहे हैं। अगली स्लाइड पर मैं दिखाना चाहूँगा कि क्रॉप्स के हवाले से अगर क्रॉप फाइनेंसिंग की बात करें, तो क्रॉप फाइनेंस में हम कहते हैं कि खाद, बीज, अद्वियात, इन सब को जो है कि उनके लिए फार्मर को जो पैसे चाहिए होते हैं लैंड प्रिपरेशन के लिए, उनकी फाइनेंसिंग करते हैं, और साथ में हम जो है कि EWR इलेक्ट्रॉनिक वेयर हाउस रिसीव फाइनेंसिंग, ये हमने जो है कि स्टेट बैंक की उस पर गाइडलाइंस पे शुरू किया और इस पर जो है कि हम पाकिस्तान में कर रहे हैं। अगली स्लाइड प्लीज़ कीजिएगा। अच्छा, इसके साथ साथ जिस तरह बात चल रही थी फार्म मैकेनाइजेशन की, तो फार्म मैकेनाइजेशन में हम करते हैं कि जी अगर कोई फार्मर ट्रैक्टर ख़रीदना चाहता है तो उसको 90% तक फाइनेंसिंग हम करते हैं, 10% इक्विटी होती है, और उस पर जो है कि परचेज ऑफ एनी ट्रैक्टर के हवाले से, और साथ में हम उसकी रीपेमेंट उसकी अलाइन करते हैं उसके क्रॉप साइकिल के साथ। अगर वो जो है कि रबी और खरीफ की क्रॉप कर रहा है तो हाफ ईयरली होती हैं, अगर वो शुगर केन या ऑर्चिड्स के लिए कर रहा है तो उसको एनुअल इंस्टॉलमेंट पे दे रहे होते हैं। अच्छा, इस पर जो है कि एक फार्मर जो है कि अगर अप टू सब्जेक्ट टू कल्टिवेशन एक से ज़्यादा ट्रैक्टर भी हमसे अवेल कर सकता है। दूसरा हमारा क्लाइमेट स्मार्ट चेंज के हवाले से बात चल रही थी, तो इस पर हमने जो है कि फार्म मैकेनाइजेशन फार्म इरीगेशन की एक प्रोडक्ट लॉन्च की है जिसमें हम सोलर ट्यूबवेल जो है कि फाइनेंसिंग ऑफर कर रहे हैं। जी अगली स्लाइड। अच्छा, इस पर जो है कि ये जितनी भी हमारी मैंने बात अभी तक की, क्रॉप लोन्स हों, डेयरी लोन्स हों, पोल्ट्री लोन हों, फिशरी लोन हों, इन सब के लिए डेफिनेटली जिस तरह डायरेक्टर साहब ने भी जिक्र किया कि बैंक्स को डॉक्यूमेंटेशन चाहिए होती है, तो हम जो है कि स्टेट बैंक के जो है कि गाइडलाइन के मुताबिक हम कोशिश करते हैं कि जितनी जो है कि कम डॉक्यूमेंटेशन हो तो उसके हवाले से लेके चलते हैं, और इस पर हमने प्रोग्राम बेस्ड लैंडिंग इसी बेसिस पे बनाई हुई है। अच्छा, इस पर जो है कि रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स क्या होते हैं, रिक्वायर्ड शनाख्ती कार्ड चाहिए होता है वैलिड, और दो जो है कि तस्वीर चाहिए हालिया, दो रेफरेंसेस चाहिए, ECI भी यानी किसी डिफ़ॉल्टर कहीं दूसरे इदारे से ना होना चाहिए, और वो कल्टिवेशन में एंगेज हो, तो ये बेसिकली हमारी जो है कि होती हैं। और उसके साथ हम कहते हैं कोलेट्रल में जो है कि एग्रीकल्चर लैंड हो और उसके डॉक्यूमेंटेशन जिस तरह दिखाए गए हैं, पासबुक भी नज़र आ रहा है और साथ में फ़र्द और खसरा है, तो ये बेसिक जो है कि रिक्वायरमेंट्स होती हैं। इसमें HBL जो है कि इन तमाम प्रोडक्ट्स ऑफर कर रहा है और हम पूरे पाकिस्तान में दे रहे हैं, तो फार्मिंग कम्यूनिटी को हम कहते हैं कि जी हमारी जो एग्री डेजिग्नेटेड ब्रांचेज हैं वहाँ जाएँ और लोन हासिल कर सकते हैं। थैंक यू जी, अस्सलाम वालेकुम। Thank you, Mr. Sayed. Next, I would like to invite Mr. Zafar Ali Jalalani, Manager Agri Alliance and Value Chain Finance, to come and offer his perspective on agriculture financing. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। थैंक यू डेल्फा, थैंक यू स्टेट बैंक एंड थैंक यू SCDF फॉर इनवाइटिंग अस फॉर द पार्टिसिपेशन इन दिस इवेंट। एग्रीकल्चर के हवाले से जैसे सबने बात की, वी ऑल नो द
the importance of agriculture, कि agriculture is the largest contribution है हमारी economy के हवाले से, and we earn the largest one of the largest source of earning the foreign exchange reserves ke hawale se. Now what is the role of the banks in terms of promoting the agriculture financing? Us hawale se UBL, as a UBL we are one of the largest banks jo ke top 5 banks mein aati hai agriculture ke hawale se. So what we will be covering here is ke hum kaun se sectors mein financing karte hain as far as agriculture is concerned, and what we offer, what are the products which we are offering as a UBL, or besides that jo ke state bank ki schemes hai which have been already discussed in detail by Nadeem saab, aur uske sath sath jo subsidized schemes hai which have been introduced by the government of Pakistan, and what are the basic documentation required when anybody needs any farmer needs a agriculture financing. Next slide please. अच्छा, ये सेक्टर वाइज हमने एक क्लासिफिकेशन है एग्रीकल्चर के हवाले से, जिसमें दो मेन जो हैं सेक्टर्स हैं, एक फॉर्म क्रेडिट है, दूसरा नॉन फॉर्म क्रेडिट है. उस हवाले से एक डिटेल में सबने थोड़ा सा ब्रीफ किया है, बट आई विल जस्ट क्विकली गो थ्रू दिस स्लाइड. कि इन फॉर्म क्रेडिट हम प्रोडक्शन लोन्स देते हैं और उसके साथ जो भी ट्रैक्टर इम्प्लीमेंट्स हैं एग्रीकल्चर के हवाले से that we finance, और non farm में poultry, fisheries, dairy इस हवाले से जो है हम financing करते हैं. और इस financing की again there are two categories, one is the running finance जो कि हम working capital के हवाले से finance कर रहे होते हैं to meet the working capital requirements, और second is the term finance that is basically for the purchase of equipment and machinery. Next please. Now at UBL what we offer, what are our products? So the first one is jaise zarai khushali. So zarai khushali ke hawale se we basically finance, ek to production loans hum karte hain for the inputs ke liye. Any farmer if he needs any financing for meeting the input requirements, that is the fertilizer, that is the pesticides, so us hawale se hum 3 saal ka loan dete hain. और ये वी प्रोवाइड दिस लोन फ्रॉम 200,000 टू 40 मिलियन तक हम फाइनेंसिंग प्रोवाइड करते हैं. और बिसाइड्स दैट जो इम्प्लीमेंट्स के लोन्स हम देते हैं, दैट इज़ दी टर्म फाइनेंस फॉर 10 इयर्स. और उसमें जो बेसिक क्राइटेरिया के ही शुड बी द फार्मर, लैंड ओनर खुद हो या लीज पे लैंड होनी चाहिए, और उसके साथ ही शुड बी हैविंग अ वैलिड CNIC, और एज ब्रैकेट्स हैं विच इज़ ऑलरेडी मैंशनड इन द स्लाइड. अच्छा, इसके साथ जो सेकंड हमारा है दैट इज़ द फार्म मशीनरी. सो फार्म मशीनरी इज़ अगेन कोई भी एग्रीकल्चर ट्रांसपोर्ट के लिए या एनी इम्प्लीमेंट्स जो हैं वो अंडर हम इस प्रोडक्ट के हवाले से इस प्रोडक्ट में कवर अप करते हैं. और अगेन दीज लोन्स आर जो है हम 10 इयर्स के लिए देते हैं, बट विद द डेट टू इक्विटी रेशो ऑफ 80-20. 20% कंट्रीब्यूशन जो है वो फार्मर कर रहा होता है और 80% बैंक उसको फाइनेंस कर रही होती है. थर्ड जो है हम जो फाइनेंसिंग करते हैं दैट इज़ द फाइनेंसिंग फॉर उरूज. नाउ दिस इज़ द स्पेसिफिक प्रोडक्ट विच वी हैव डिज़ाइन फॉर द वुमेन एंटरप्रेन्योर्स, और ये भी हम 5 ईयर्स के लिए करते हैं एट 5% रेट पे कर रहे होते हैं. और दैट इज़ स्पेसिफिकली फोकस ऑन जो भी फीमेल जो हैं हु आर इन्वॉल्व्ड इन एग्रीकल्चर, जिसमें डेयरी हो गया, लाइव स्टॉक हो गया, पोल्ट्री हो गया, सो उस हवाले से हम उनको फाइनेंसिंग कर रहे होते हैं. नेक्स्ट प्लीज. द फोर्थ वन इज़ वी आर ऑफरिंग एग्रीकल्चर फाइनेंसिंग अगेंस्ट द लिक्विड सिक्योरिटीज़. नाउ लिक्विड सिक्योरिटीज़ ऐसे फार्मर हजरात जो कि जिनको हम फाइनेंस कर सकते हैं इफ़ दे हैव एनी अगेंस्ट दी सेविंग सर्टिफिकेट्स या बॉन्ड्स, उसके अगेंस्ट में बेस्ड ऑन दैट वैल्यू हम उनको फाइनेंसिंग कर सकते हैं. बिसाइड्स दैट लास्टली हम जो है वो EWR का प्रोडक्ट है विच स्टेट बैंक ने इंट्रोड्यूस किया था. सो दैट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग के इलेक्ट्रॉनिक वेयर हाउस रिसिप्ट, यानी बिकॉज जब हमारी हार्वेस्टिंग होती है तो ऑल ऑफ अ सडन एक मार्केट में सप्लाई हो जाता है. सो द फार्मर इज़ नॉट गेटिंग दी
good price of his produce. To uske liye he can keep that produce as a pledge in the accredited warehouse, or against uske hum ek electronic receipt generate hoti hai. Against that receipt we finance him 70% of the pledge jo uski value hoti hai uske against hum 70% unko financing karte hain, aur wo 6 month tak wo apni products hold kar sakta hai wahan pe, and when the prices go up he can sell it and he can make a good profit out of it. Acha iske sath sath jo hamare UBL ke products hain, iske sath jo SBP refinance schemes hain jiski detail already Nadeem sahab ne batayi hai, but I'll just quickly go through it. Ke FFSEB ki jaise facility hai, that is for the storage purpose, ke agar if anybody wants to construct a warehouse or cold storage or silos, तो उसके लिए बैंक्स हम लोग फाइनेंसिंग कर रहे होते हैं एट 6% रेट पे, और दिस फैसिलिटी में हम लोग जो है 500 मिलियन तक की फाइनेंसिंग कर सकते हैं. इसके साथ एसएमई मॉडर्नाइजेशन स्कीम है जिसमें एसईज़ के लिए 25 मिलियन है और एमईज़ के लिए 200 मिलियन तक की फाइनेंसिंग है. दैट इज़ ऑल्सो फॉर अप टू 200 मिलियन एट द रेट ऑफ 6% फ्लैट. देर इज़ नो एनी काइबोर इन्वॉल्व इन दैट. सिमिलरली वुमेन एंटरप्रेन्योर रीफाइनेंस स्कीम जो कि 5% पे फाइनेंसिंग होती है, और ये अप टू 5 मिलियन तक जो है हम लोग फाइनेंसिंग करते हैं. इसके साथ प्राइम मिनिस्टर यूथ बिजनेस स्कीम जो है, जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इनिशिएट की थी, इसके 3 टीयर्स हैं. टीयर 1 में 5 लाख तक है, टीयर 2 अप टू 1.5 मिलियन, एंड टीयर 3 में जो है दैट इज़ 7.5 मिलियन तक की फाइनेंसिंग जो है वो 0%, 5% और 7% पे ये फाइनेंसिंग होती है. और जो लास्टली है ये फार्म मैकेनाइजेशन की स्कीम है. इसमें जो है किसी भी फार्म मैकेनाइजेशन के लिए अगर किसी फार्मर को ट्रैक्टर, थ्रेशर, हार्वेस्टर कुछ भी चाहिए, तो अप टू 30 मिलियन तक बैंक फाइनेंसिंग कर सकती है एट द रेट ऑफ 7% मार्कअप पे. अच्छा, ऑन टॉप ऑफ दैट व्हाट इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो कि मैं आई वुड लाइक टू हाईलाइट हियर, इसके हमारा भी वी हैव एन अरेंजमेंट विथ सिंध इंटरप्राइज डेवलपमेंट फंड जो कि मार्कअप सब्सिडी प्रोवाइड कर रहा होता है अगेंस्ट दी एसेट बेस्ड फाइनेंसिंग और मॉडर्नाइजेशन के लिए जो हम फाइनेंसिंग करते हैं. सो इन केस ऑफ द वुमेन एंटरप्रेन्योर अगर हमने 5% पे फाइनेंसिंग की है, तो वो 5% की पूरी सब्सिडी वो लोग प्रोवाइड करते हैं, सो दैट द एंड यूज़र gets only 0%. There's no markup on that, so there will be a 0% markup for the woman. Similarly, जो भी स्टेट बैंक की स्कीम्स हैं 6% पे, उसका above 2% they are providing the subsidy. That means के end user has to pay only 2% of the markup. The remaining portion of the markup is reimbursed by the Sindh Enterprise Development Fund. सो ये इनका बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, बिकॉज काइबोर इज हाई, तो इस हवाले से जो है फाइनेंसिंग इज रिलेटिवली ईजियर इफ़ यू फोकस ऑन दी सब्सिडाइज स्कीम्स. नेक्स्ट प्लीज. अच्छा, ये हमारे कुछ बेसिक डॉक्यूमेंटेशन हमने मेंशन किए हैं कि दीज आर दी बेसिक डॉक्यूमेंट्स जब कोई भी फॉर्मर व्हेन वी अप्रोचेज अस फॉर अ लोन, जिसमें उनका वैलिड CNIC चाहिए होगा हमें, उनकी फोटोग्राफ्स हैं, कुछ रेवेन्यू से रिलेटेड डॉक्यूमेंट हैं, खसरा गर्दावरी, पासबुक और फॉर्म 7, और अगर कोई फार्मर इफ़ ही इज़ नॉट ओनिंग अ लैंड बट ही हैज़ अ लीज्ड लैंड, तो उस लीज लैंड पे भी हम लोग फाइनेंसिंग करते हैं अगेंस्ट द लीज एग्रीमेंट ही हैज़ टू प्रोवाइड अस. सो दैट्स इट फ्रॉम अस UBL. हम वील बी ग्रेटफुल के इंशाल्लाह, वी आर वेरी होपफुल कि यहाँ पे बहुत सारे और कस्टमर्स भी आएंगे जिनको हम इंशाल्लाह वील बी ऑफरिंग आर प्रोडक्ट्स. थैंक यू सो मच. थैंक यू. वील हैव मिस्टर अब्दुल कदीर आब्रो, प्रोडक्ट मैनेजर बैंक इस्लामी, शेयर हिज वैल्यूएबल पर्सपेक्टिव्स ऑन शेपिंग आवर एग्रीकल्चर डोमेन.
بسم اللہ الرحمن الرحیم، معزز چیف گیسٹ صاحب، ڈائریکٹر اسٹیٹ بینک، تمام اس حال میں آئے ہوئے مہمان، لیڈیز اینڈ جینٹلمین، السلام علیکم۔ جیسا کہ میڈم نے انٹروڈکشن کرایا، عبدالقدیر ابلو بینک اسلامی سے، لیکن میڈم نے یہ بھی کہا تھوڑا سا جلدی سے وائنڈ اپ کروا دیجیے گا، تو شارٹلی کر لیتے ہیں۔ بینک اسلامی ایگریکلچر فنانسنگ میں جو اپنے پروڈکٹس جو فنانس کر رہی ہے، اس میں ایک اسلامی ہریالی پروگرام، دوسرا ہے اسلامک لائف اسٹاک اینڈ فشریز، اور تیسرا ہے ٹریکٹر اینڈ اکوپمنٹس۔ ایگریکلچر میں جو ہم اس وقت فنانس، جو ہمارا تقریباً اس سال جو ہمارا کنٹریبیوشن رہا ہے، وہ فگر کے مطابق لائف اسٹاک میں چلے جائیں تو 434 کسٹمرز کو ہم نے فیسلیٹیٹ کیا ہے، 1112 million روپیز یہ ہم نے جو ہے 434 کسٹمر کو اس کے جو ہے نا فیسلیٹیٹ کیا ہے اسلامک لائف اسٹاک فنانسنگ میں۔ اس کے بعد ہم نے جو ہے اوور آل پاکستان میں 1360 ٹریکٹرز فنانس کیے ہوئے ڈی ایم ایس ایل بی میں، ہماری ایک پروڈکٹ ہے ڈی ایم ایس ایل ڈیمانشنگ مشارکہ سیل اینڈ لیز بیک۔ اس کے بعد ہم چلے جائیں کراپ میں تو 342 کسٹمر کو ہم نے 540 جو ہے ملین تک ہم نے فنانس کیا ہوا ہے۔ اوور آل جو ہے ہم نے تقریباً 4300 ملین ہم نے ایگریکلچر میں فنانس کیا ہوا ہے۔ جیسا کہ مارکیٹ میں اس وقت کائبور کا ریٹ بہت ہائی چل رہا ہے، تو کسٹمر کے جو ہے فارمرس جو ہیں ہمارے، ان کو یہ جو ہے نا تھوڑا سا مارکیٹ کے سب سے کاسٹلی لگ رہا ہے، تو اس وقت گورنمنٹ نے بہت اچھی اسکیمیں لانچ کی ہوئی ہے، مارک اپ سبسڈی رسک شیئرنگ اسکیم، پرائم منسٹر یوتھ بزنس لون اسکیم، اور دوسری ہے جی ایم ایس ایس گورنمنٹ مارک اپ سبسڈی اسکیم، جس میں 0% ڈالر پہ کیا ہوا ہے۔ دیکھا جائے تو ہم نے لائیو اسٹاک میں جو ہے ان کے جو وانڈا اور میڈیسن وغیرہ ان کے لیے جو ہے کیپٹل میں جو فنانس کیا ہوا ہے، دوسرا اینیمل پرچیزنگ میں بھی ہم نے فنانسنگ کیا ہوا ہے، تیسری جو ہم نے اس وقت لاسٹ ایئر سے شروع کیا ہوا ہے الیکٹرانک ویئر ہاؤس ریسیپٹ، اسلامک رسید فنانس میں ہم نے اس کو کیا ہوا ہے، 113 million ہم نے اس میں بھی فنانسنگ کی ہوئی ہے۔ ڈاکومنٹیشن وہی ہے جیسے بھائی نے بتایا کہ ایگریکلچر پاس بک چاہیے، خسرہ گردوار چاہیے، فارم 7 چاہیے، یہ اور 3 فوٹوگرافس، یہ تو نارمل یعنی کہ ڈاکومنٹ ایگریکلچر فنانس میں، لیکن اس کے علاوہ ہم نے، اور اگرچہ کسی کے پاس زمین تو ہے لیکن اس کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہے تو وہ لائف اسٹاک پہ فنانس لینا چاہتا ہے، تو ہم نے اس کو فیسلیٹیٹ کرنے کے لیے اسے اس کی جو اپنی کمرشل پراپرٹی ہے وہ اس کو سیکورٹی میں لینے کے لیے لے کے بھی اس کو فیسلیٹیٹ کیا ہوا ہے۔ اگر یہ بھی نہیں ہے تو 1.5 million تک، جیسے وہ پرائم منسٹر جو تم نے ٹیئر 2 کی اسکیم ہے، کیونکہ ٹیئر 1 تو مائکرو فنانس بینک کرے 5 lakh تک، ہم لوگ جو ہے 5 lakh سے تمام کنونشنل بینک اور اسلامک بینک جو بھی ہے وہ 5 lakh سے اوپر سے ٹیئر 2 میں فنانسنگ کرے گی، تو ٹیئر 2 میں جو ہے وہ بغیر کسی سیکورٹی کے 15 lakh تک ہم لائیو اسٹاک میں فیسلیٹیٹ کر رہے ہیں فارمرس کو مارکیٹ میں۔ اویئرنیس کو دیکھا جائے تو ہمارا ایک ہیڈ آفس لیول پہ سیٹ اپ ہے مانیٹرنگ کا، ڈیلی بیسس پہ تقریباً ہماری ٹیم جو ہے صبح کو ایک یا دو گھنٹے کے لیے فارمرس گیدرنگ میٹنگ کرتی ہے، جس کو ہم نے یہاں پہ ہیڈ آفس میں اسٹاف رکھا ہوا ہے مانیٹر کر رہے ڈیلی بیسس پہ، اور وہ ہم رپورٹ سینڈ کرتے رہتے ہیں اسٹیٹ بینک کو۔ اور اس کے علاوہ جو ہے ہمارے ہیڈس لیول پہ، گروپ ہیڈس لیول پہ علیحدہ سے یعنی ڈیلی سمجھے منتھلی میٹنگس ہوتی ہے پورٹ فولیو کی گروتھ کے لیے، جلدی جلدی اس لیے کیونکہ میڈم نے پہلے ہی کاشن کیا ہوا ہے، مطلب باتیں بہت کرنی تھی۔ میں اس پلیٹ فارم میں ایک چیز یہاں پہ یہ کہوں گا کہ ہمیں جو ضرورت ہے وہ ہے ایمانداری اور دیانتداری سے کام کرنے کی، نہ صرف ہمیں پر ہمیں فارمرس کو بھی۔ ہم جی ڈی پی تو ہم 22.5
पे हम जीडीपी तो शेयर कर रहे हैं, लेकिन उसके अलावा ये भी तो देखे जाएं कि हम लाइव स्टॉक में दुनिया में पाँचवें नंबर पे हैं, लेकिन कराची में आज भी कराची में तो अब तो हर जगह पे केमिकल वाला दूध मिल रहा है। आज हम मैं सुबह थोड़ा सा न्यूज़ सुन रहा था तो एक पिकअप गाड़ी इन्होंने बफर जोन कराची में कुछ जर्नलिस्ट साफी भाईजान ने और फोर्स वालों ने उनको घेरे में लिया हुआ था कि हमारे अब अंडे भी केमिकल के आ रहे हैं। तो इसलिए मैं इस प्लेटफॉर्म यही कहूँगा कि हमारे यहाँ इन चीज़ों के अलावा ईमानदारी और दयानतदारी से भी थोड़ा सा यूँ समझे कि फुकदान है, उस पर हमें काम करना है। और इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं कि हम नई नई टेक्नोलॉजीज़ पे नए नए प्रोडक्ट्स पे काम करके और फार्मर्स को देहातों में जाके फैसिलिटेट करें और जो यहाँ पे हमारे लाइव स्टॉक के भाई हैं फार्मर्स हैं उनको फैसिलिटेट करें। थैंक यू। थैंक यू। Let's welcome Mr. Suresh Puri, Area Manager, Agri South, Bank of Punjab, to offer his knowledgeable viewpoint on the same. Salkom. Suresh Puri Goswami, Area Manager, Bank of Punjab. So today I deliver my presentation regarding agriculture products which we offered on behalf of Bank of Punjab. The slide, please. Slides. Next, yes. We are offering these products which are production loans, tractors loan, term loan, agriculture vehicle lease facility, poultry financing, dairy financing, fish farming, value chain, FFSAPs, electronic warehouse financing, and Shamsi Dwani. Next. Here, in production loan, it is a crop loan, as the name suggests, it is the purchase of inputs. ये जो लोन होता है हम जो देते हैं ये एग्रीकल्चर इनपुट्स के लिए देते हैं, जो हमारे फार्मर्स होते हैं जो खुद ही वो जो कल्टीवेट करते हैं उसके लिए हम देते हैं, उसकी वर्किंग कैपिटल के हवाले से। ठीक है, उसमें हम जो जो बारोअर्स को जो चाहिए वर्किंग कैपिटल के हवाले से सीड्स, फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स और अदर जो रिलेटेड जो एक्सपेंसेस होते हैं उसके हवाले से ये हम ऑफर करते हैं। टारगेटेड मार्केट हमारी होती है जो सेल्फ कल्टीवेटेड हो, बारोअर खुद जो अपनी ज़मीन काश्त करता हो। और इसका जो फाइनेंसिंग लिमिट हम इंडिविजुअली जो हम देते हैं 0.5 टू 50 मिलियन और इनकॉर्पोरेटिव फाइनेंसिंग में हम भी देते हैं वो 1 मिलियन टू 100 मिलियन तक हम फाइनेंसिंग ऑफर करते हैं। ये इसका टेन्योर होता है 3 इयर्स के लिए, वन टाइम रिकमेंडेशन। इसके क्राइटेरिया जो होता है एटलीस्ट उसके पास जो है 10 एकड़ ज़मीन होनी चाहिए, फैमिली लैंड भी हम उसको जो है कंसिडर करते हैं। एज क्राइटेरिया है 21 to 65 ईयर्स एट द मेच्योरिटी। वैलिड CNIC हमें चाहिए, इन डॉक्यूमेंटेशन में क्लीन ECI भी होनी चाहिए, इसकी हिस्ट्री क्लियर होनी चाहिए, 2 पॉजिटिव मार्केट चेक्स हमें चाहिए इसके साथ। नेक्स्ट, ट्रैक्टर फाइनेंसिंग हम देते हैं एनी लोन प्रोवाइडेड फॉर द परचेज ऑफ ट्रैक्टर ऑफ एग्रीकल्चर यूज स्टॉक में से ट्रैक्टर फाइनेंसिंग। टारगेटेड मार्केट वही है इंडिविजुअल फार्मर और अपना एंटिटीज। फाइनेंसिंग फैसिलिटी हम जो देते हैं पर ट्रैक्टर 0.5 टू 5 मिलियन तक हम ऑफर करते हैं और जो हम पर पार्टी जो हम देते हैं 0.5 टू 20 मिलियन तक हम जो ऑफर करते हैं एक कस्टमर को पर इंडिविजुअली। हम 3 ट्रैक्टर्स तक मैक्सिमम हम ऑफर करते हैं। टेन्योर मैक्सिमम 5 इयर्स होता है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो एटलीस्ट 5 एकर्स जो उसकी एग्रीकल्चर कल्टीवेटेड लैंड होनी चाहिए। 20 एज क्राइटेरिया है 21 to 65 ईयर्स एट द लोन मेच्योरिटी। लाइन वैलिड CNIC और जो ट्रैक्टर हम ऑफर करते हैं लोकल भी करते हैं और इम्पोर्टेड ट्रैक्टर भी ऑफर करते हैं और उसके साथ जो डॉक्यूमेंटेशन में 2 पॉजिटिव मार्केट चेक चाहिए। नेक्स्ट, नॉन फार्म इसमें हम ऑफर करते हैं जैसे पोल्ट्री, डेयरी, लाइव स्टॉक, फिशरीज़, ये लोन हम ऑफर करते हैं। इसमें टारगेटेड मार्केट हमारी बहुत इंडिविजुअल एंटिटीज एंगेज्ड
डेयरी लाइफ स्टॉक फिशरीज एंड पोल्ट्री फार्मिंग फाइनेंस लिमिट हम जो देते हैं इनमें वर्किंग कैपिटल भी का हम देते हैं टर्म लोन भी देते हैं पर पार्टी लिमिट जो है 1 मिलियन to 200 मिलियन तक हम ये फाइनेंस ऑफर करते हैं टेन्योर वही वर्किंग कैपिटल रनिंग फाइनेंस में 3 ईयर्स का है टर्म लोन हम जो देते हैं वो 5 ईयर्स तक का हो जाता है फॉर मशीनरीज आल्सो 5 ईयर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बारोअर जो होता है वो एक्सपीरियंस हो ठीक है बारोअर शुड बी कैपेबल फॉर रनिंग ऑफ ऑपरेशंस एज 21 to 65 ईयर्स एट द टाइम ऑफ मेच्योरिटी ऑफ फाइनेंस टाइटल ऑफ कोलेट्रल जो हम उसे लेते हैं वो शुड बी क्लियर पासबुक शल बी इन द बारोअर नेम इफ एप्लीकेबल क्लीन NCIV हमें चाहिए और टू पॉजिटिव मार्केट चेक चाहिए नेक्स्ट एग्रीकल्चर BOP जो हम ऑफर करते हैं एग्रीकल्चर व्हीकल हम जो ऑफर करते हैं जो कमर्शियल व्हीकल होती है कमर्शियल में जो हम एग्रीकल्चर यूज़ के लिए जो भी व्हीकल होती है वो भी हम ऑफर करते हैं जिसमें रावी पिकअप बोलान जो जेक ये हम ऑफर करते हैं टारगेटेड मार्केट इंडिविजुअल है एंटिटीज़ है फार्म सेक्टर नॉन सेक्टर फार्म सेक्टर में भी हम ये ऑफर करते हैं लिमिट फाइनेंस लिमिट फॉर इंडिविजुअली ऐसी 0.5 to 15 मिलियन तक हम ऑफर करते हैं ME में तकरीबन 5.5 to 20 मिलियन तक हम ऑफर करते हैं एंड इन कॉरपोरेटिव में हम 0.5 to 30 मिलियन तक ये हम फाइनेंस ऑफर करते हैं 10 ईयर मैक्सिमम 5 ईयर्स तक होता है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वर्किंग इन एग्रीकल्चर सेक्टर जो वो व्हीकल यूज़ कर रहा है वो एग्रीकल्चर सेक्टर में यूज़ करें वैलिड CNIC है और ये हम व्हीकल ऑफर करते हैं ब्रांड न्यू ऑफर करते हैं क्लीन ECIB शुड बी नेक्स्ट इलेक्ट्रॉनिक वेयर हाउस इलेक्ट्रॉनिक वेयर हाउस रिसीव्ड फाइनेंस इज़ ए शॉर्ट टर्म कमोडिटी फाइनेंस फैसिलिटी फॉर फार्मर एंड फार्म कम ट्रेडर्स प्रोसेसर अगेंस्ट स्टॉक ऑफ पेडी राइस ये हम ऑफर करते हैं हमारी टारगेटेड मार्केट इंडिविजुअल एंटिटीज़ है फाइनेंस लिमिट हम ये देते हैं 0.5 to 50 मिलियन तक हम ऑफर ये करते हैं अगर इससे ज़्यादा कोई कस्टमर लेना चाहे तो वो एग्री से लेके हम जो SME या उसमें हम ये ऑफर करते हैं 10 ईयर मैक्सिमम 5-6 ईयर तक है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यही है वर्किंग ऑन एग्रीकल्चर सेक्टर है एज क्राइटेरिया 21 to 65 ईयर्स ओल्ड वैलिड CNIC क्लीन ECIV शुड बी नेक्स्ट शमसी तवानी इसमें हम ये ऑफर करते हैं फाइनेंस इज अगेंस्ट इंस्टॉलेशन ऑफ सोलर एनर्जी फॉर द एग्री पर्पस 4 kV to 1000 kV तक हम ये ऑफर करते हैं मार्केट इंडिविजुअली एंटिटीज है फार्म और नॉन फार्म सेक्टर में देते हैं ये हम जो देते हैं डेयरीज लाइफ स्टॉक पोल्ट्रीज फिशरीज कोल्ड जो कोल्ड स्टोरेज के लिए हम देते हैं फाइनेंस लिमिट ऑलमोस्ट 0.5 to 100 मिलियन तक हम ये ऑफर करते हैं 25% डाउन पेमेंट 10 ईयर अप टू 8 ईयर्स हम देते हैं इसके में हम जो ऑलरेडी जो सोलर ट्यूबवेल में हम ये काम करते हैं ये हम गवर्नमेंट स्कीम में भी ऑफर करते हैं जो PM वाइबल स्कीम होती है क्योंकि ऑलमोस्ट हमारे जो इंटरियल सिंध में जो सोलर्स वगैरह ज़मीनों पर लगते हैं उसमें हम रिसेंटली जो हमारी गवर्नमेंट स्कीम में 7% पे हमने बहुत सारे हम ऑलरेडी दे चुके हैं फाइनेंसिंग कर चुके हैं इस पर क्राइटेरिया फॉर एग्रीकल्चर पर्पस लोन के लिए हम ये देते हैं जो वैलिड CNIC 3 ईयर्स बिजनेस प्रूफ होना चाहिए और एज क्राइटेरिया 21 to 65 ईयर्स वैलिड CNIC हो ECIV शुड बी क्लियर 2 मार्केट चेक हम लेते हैं ये जो राइट साइड भी है ये कंपनीज है जो हमारे साथ काम करती है जिसके हम थ्रू हम ये ऑफर करते हैं नेक्स्ट FF सेप्स फैसिलिटी फॉर स्टोरेज ऑफ एग्रीकल्चर प्रोडक्ट फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ गोदाम वेयर हाउस साइलोस कोल्ड स्टोरेज ये हम ऑफर करते हैं जो हमारी टारगेटेड मार्केट है इंडिविजुअल है एंटिटीज़ है मैक्सिमम हम लिमिट देते हैं पर सिंगल प्रोजेक्ट के लिए अप टू 500 मिलियन तक हम ये देते हैं हमारा 10 ईयर अप टू 10 ईयर्स तक है और जो क्राइटेरिया है हमारा इस प्रोडक्ट के लिए फॉर एग्री पर्पस वैलिड CNIC होना चाहिए क्लीन ECIV होनी चाहिए और जो एक्सेप्टेबल कोलेट्रल होना चाहिए जो हम उसमें यूज़ करते हैं फर्दर थैंक यू फर्दर हम इन एडिशन में ये वाला बात करना हम PMYB स्कीम जो गवर्नमेंट सब्सिडाइज स्कीम है उसमें हम ऑलरेडी इस पर काम कर रहे हैं जो हमने इसमें मल्टीपल प्रोडक्ट्स हम ऑलरेडी ऑफर कर चुके हैं जिसमें ट्रैक्टर्स हो गए सोलर हो गए और डेयरी पर हम काम करते हैं थैंक यू
Thank you. I will now request Mr. Zuhair Nasir, CEO Badr Expo Solutions, Major General Shahid Nasir, Hilal-e-Imtiaz Military, Mr. Muazzam Mirza, Member Standing Committee, Mr. Rasib Hussain, Mr. Khalid Shafiq, to present a memento to our esteemed speakers. Mr. Nadeem Khanzada, Senior Joint Director, ACN-FID, State Bank of Pakistan. Mr. Ikramullah Qadri, Executive Vice President and Head Agriculture Business, National Bank of Pakistan. Mr. Sayyid Aftab Ali Shah, Head Non-Crop Products, HPL Agriculture Banking. Mr. Zafar Ali Jalalani, Manager, Agri Alliance and Value Chain Finance, UBL. Mr. Abdul Qadir Abro, Product Manager, Bank Islami. Mr. Suresh Puri, Area Manager, Agri South Bank of Punjab. Thank you so much. We'll now kick off our panel discussion on modern agriculture trends featuring experts like Rana Muhammad Awais Khan, Chairman National Alliance for Safe Food, Dr. Nazir Hussain Kalhoro, DG Sindh Institute of Animal Health, Karachi, Mr. Ali Muhammad Mastoi, DG Marine Fishers, Dr. Sayyid Saud Arshad, Aviculture Consultant, Mr. Mahmood Nawaz Shah, Agricultural Policy Expert, Senior Vice President, Sindh Abadkar Board, Mr. Ahmed Faisal, Senior Vice President, DALFA, Mr. Muazzam Mirza, Senior Vice President, DALFA. I will hand over this session to Rana Muhammad Awais Khan, Chairman, National Alliance for Safe Food. हाल Mr. Saud. Hello. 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 Holly. Hello. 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 Special thanks to Dr. Saud
for displaying it over here. He leads the bird show at Delpha Cattle Show. Hello, hello. Ali, Ali, Ali. May I request to Honorable Professor Dr. Fateh Muhammad Mari, the Vice Chancellor of Sindh Agriculture University Tandojam, to please join us on stage. Honorable Mr. Ali Muhammad, DG Marine Fisheries. Honorable Dr. Sayyid Saud Arshad, Aviculture Consultant. Dr. Sayyid Saud sir, please join us on stage. Mr. Muhammad Nawaz Shah, Agricultural Policy Expert, to please join us on stage. So thank you very much. Our topic of last panel discussion, that is modern trends in agriculture, livestock, fisheries, pets farming and its issues. And thank you very much, Dr. Nazir Hassan Kororo, livestock expert, DG Sindh Institute of Animal Health. May I also request to Honorable RSN Janjoa to please join us on stage. Time chunke already kam hai aur hamare honorables hum pehle late hain kafi zyada. तो मैं क्विकली स्टार्ट करूंगा ऑनरेबल डॉक्टर सैयद सऊद साहब जो कि एग्रीकल्चरल कंसल्टेंट हैं. हमने इनकी अभी पूरी टीम जो हमारे बर्ड्स लवर्स जो थे अभी भी यहां पे मौजूद हैं उनकी पूरी टीम को भी मैं खुशामदीद कहता हूं. और मैं क्विकली रिमार्क्स चाहूंगा ऑनरेबल डॉक्टर सैयद सऊद साहब से कि सर प्लीज डॉक्टर सैयद सऊद साहब we need your quick remarks on pets farming and its issues in Pakistan. Please open the mic. Hello testing, hello 1 2 3. Over to Dr. Sayyid Saud Arshad. Nahmadu wa nusalli ala rasulil kareem amma baad fa'uzu billahi minash shaitan rajim bismillahir rahman rahim. आगाज़ बयां गरचे मेरा शोख नहीं है शायद के तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात. मैं एक शेर से और अपनी स्पीच का या अपनी बात का आगाज़ करूंगा जो मेरे एग्रीकल्चरिस्ट दोस्तों के लिए है कि बेअमल दिल हो तो जज्बात से क्या होता है, धरती बंजर हो तो बरसात से क्या होता है अमल लाजमी तकमील तमन्ना के लिए वरना रंगीन ख्यालात से क्या होता है. I am a doctor Saud, agriculture consultant by professional veterinary doctor aur is hobby ko 40 saal se leke chal raha hu jo ek commercial industry ban chuki hai agriculture jisko naam diya gaya hai. ye 11th agriculture trade exhibition hai jo hum mukhtalif sessions mukhtalif idaron ke तहत karte aa rahe hain aur jis waqt aghaaz kiya tha to hum chand log the. आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ 40 से 50,000 फार्मर्स हैं जिनमें 14,000 से ज़्यादा फार्मर रजिस्टर्ड हो चुके हैं. तो हम चाहते हैं कि एग्रीकल्चर पाकिस्तान की इकनॉमी में अहम किरदार अदा करे एक्सपोर्ट के जरिए. थैंक यू वेरी मच डॉक्टर सैयद सऊद अरशद. नाउ
मैं रिक्वेस्ट करूंगा ऑनरेबल डीजी सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ एनिमल हेल्थ डॉक्टर नज़ीर हसन कलोड़ो साहब से. इस वक्त जारी बात है सिंध में लाइव स्टॉक और हमारी जो एनिमल प्रोडक्शन और उसके ऊपर क्या प्रोजेक्ट्स हैं, क्या स्पेशली हमारे फार्मर्स के लिए क्या सब्सिडीज़ हैं और क्या सपोर्ट है आपकी तरफ से, क्योंकि टाइम हमारे पास कम है, मगरब की नमाज भी हो रही है, तो हमें इसको क्विकली रैप अप करना है. ओवर टू यू डॉक्टर नज़ीर हुसैन करड़ो, डायरेक्टर जनरल सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ एनिमल हेल्थ कराची, डायरेक्टर जनरल लाइव स्टॉक सिंध. और मैं वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग में PhD हूँ जर्मनी से, बेसिकली डॉक्टर हूँ, डॉक्टर सऊद मेरे क्लास फेलो है. और अभी मैं गवर्नमेंट ऑफ सिंध के साथ काम कर रहा हूँ, हमारे पास कुछ वर्ल्ड बैंक के प्रोजेक्ट्स भी अभी आ रहे हैं और उसमें भी मैं प्रोजेक्ट डायरेक्टर हूँ. और बात सिंपल सी यही करनी थी, ज़्यादातर इस सेशन का मकसद ये था कि अगर किसी को कोई सवाल हो, कोई क्वेश्चन हो, तो ज़रूर हम उसको रिस्पॉन्ड करेंगे, लेकिन थोड़ा सा इंट्रोडक्टरी. एक तो ये है कि लाइव स्टॉक फिशेज डिपार्टमेंट का जो इनिशियल फंक्शन है कि जितने भी लाइव स्टॉक पोल्ट्री और फिशरीज़ यानी एक्वाकल्चर भी के फार्मर्स हैं उनको सर्विसेज मुहैया कराना, टेक्निकल सर्विसेज. फिर टेक्निकल सर्विसेज के बाद एक और मरहला आता है कि डिजीज़ से उनकी जान छुड़ानी है, तो वैक्सीनेशन और ट्रीटमेंट और डिजीज़ डायग्नोसिस का टास्क भी लाइव स्टॉक फिशेज डिपार्टमेंट के पास है. अब ज़्यादातर फोकस डिपार्टमेंट का प्रो पुअर पे होता है, यानी वो लोग जो एक या दो या चार गाय भैंस पाल के या थोड़े से बकरे शीप या बकरियां रख के घर में बैठे हुए हैं, उनका लाइवलीहुड उनके साथ है. अगर उनकी एक बकरी या वो एक गाय मर जाएगी तो शायद उनका घर बैठ जाएगा. तो इस वजह से प्रायोरिटी जो है डिपार्टमेंट के रिसोर्सेज बहुत कम है, तो उनको दी जाती है जो रूरल एरियाज में है. दूसरा सवाल आ जाता है कभी कभी, काफ़ी दोस्त हमसे कहते हैं, खासतौर पर लंबी के दौरान भी ये बहुत हुआ, कि जो कैटल कॉलोनी हैं जो शहरों के सराउंडिंग में हैं, ये कैटल कॉलोनी जो उनका हम क्या नहीं करते, क्या इतना नहीं करते, कुछ अच्छा उनके लिए कर लें. तो वो जो कैटल कॉलोनी हैं सराउंडिंग में शहरों में, वो असल में म्यूनसिपल अथॉरिटी या KMC के अंडर आती है. और हमारे दोस्त जो है ना, खासतौर पर वो उनको KMC को या लोकल गवर्नमेंट के पास नहीं जाते. अल्टीमेटली डिपार्टमेंट प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, प्रोविंशियल फूड सिक्योरिटी के लिए हम बैठे हुए हैं, तो अल्टीमेटली हम टेकअप करते हैं उन मैटर्स को भी. अब फार्मर्स हजरात के लिए, जैसे सर ने कहा है मुझे कि आप बताएं कि हमारे पास क्या है, तो एक तो ये है कि टेक्निकल सर्विसेज हैं, अभी ट्रेनिंग हमने स्टार्ट की है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन के ऊपर भी, उसके अलावा डिजीज डायग्नोसिस की फैसिलिटी हमारे पास है. स्टेट ऑफ आर्ट पाकिस्तान में इस तरह की कोई नहीं है. वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग में हम बहुत अच्छे आगे तक जा चुके हैं, सवाई FMD के, बाकी ऑलमोस्ट अल्हम्दुलिल्लाह पोल्ट्री लाइव स्टॉक इस तरह की जितनी वैक्सीन्स हैं वो हमारे पास बन रही हैं. नेक्स्ट स्टेप हमारा, पहले सबसे बड़ा प्रॉब्लम था वाइल्ड लाइफ हेल्थ, और ये जो पेट्स हैं, जो बर्ड्स हैं, उनका कोई नहीं था. तो पिछली गवर्नमेंट ने वाइल्ड लाइफ के अलावा जो पेट्स हैं, ये जो बर्ड्स हैं, उसकी हेल्थ और उसके मामलात जो है ना, वो भी डिपार्टमेंट को ऑफिशियली दे दिए. तो अब हम भी, क्योंकि ये इट्स अ ग्रोइंग इंडस्ट्री, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और खुसूसा ये एक्सपोर्ट है, इसकी ऐसी प्रोडक्ट नहीं है को हम कोई ज़बह करके खा जाएँ, ये तो एक्सपोर्ट ही होना है डॉलर से आने. एक और प्रोजेक्ट जो हम नेगोशिएट कर रहे हैं, ऑलमोस्ट फाइनल हो चुका है उसका कॉन्सेप्ट, तो फेडरल गवर्नमेंट ने भी मंजूर कर लिया. उसके अंदर उसका कॉम्पोनेंट 2 है, उसमें हम जो स्मॉल एंड मीडियम फार्मर हैं उनको हम इकट्ठा करेंगे, उनका ग्रुप बनाएंगे. जो डेयरी के हैं उनके लिए वो 34 मेम्बर्स होने चाहिए, वो एक कोऑपरेटिव या एसोसिएशन बनाएंगे. और फिर जो मीट वाले हैं वो 15 से 20 लोग आपस में मिलके एक किसी नाम का कोई ग्रुप बना देंगे. मिसाल जिस डेल्फा है, तो डेल्फा के अंदर भी डेयरी का अलग है, एग्रीकल्चर लाइव स्टॉक का है, तो उसके ऊपर एक नाम रख लेंगे, भाई मेहरान डेयरी ग्रुप. वो कोऑपरेटिव, वो अपना जो है वो अकाउंट ओपन करेगा. अकाउंट ओपन करने के बाद होगा ये कि वो अपना बिजनेस प्लान बनाएगा, जिसके अंदर हम लोग एक्सपर्ट उनको मुहैया करेंगे, उनकी मदद करेंगे. बिजनेस प्लान बनाने के बाद वो बिजनेस प्लान जब हमारे पास ले आएंगे, तो हम उस बिज़नेस प्लान को IBA या किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट को भेजेंगे या ACB बैंक को भेजेंगे कि यार इसको देखो, बिज़नेस प्लान बैंक के हिसाब से कैसे अच्छा है. टेक्निकली हम खुद देखेंगे. फाइनली वहाँ से रिकमेंडेशन आने के बाद हम उसके अंदर कोई टारगेट कर रहे हैं कि 560 ग्रुप बनने चाहिए पूरे सिंध में, उसमें से 120
फिशरीज़ के बनने चाहिए, उसके अलावा तकरीबन 300 डेयरी के हैं, 180 जो हैं मीट वैल्यू चेन के हैं। जो भी बिजनेस प्लान होगा वो मिनिमम 5 लाख से शुरू होके और 5 करोड़ तक की फंडिंग उनको की जा सकती है। उसमें इक्विपमेंट है, मशीनरी है, फार्म मैनेजमेंट है, कोई बेहतरी लाना चाह रहे हैं, पानी है, चारा है, फीड मिल छोटी सी लगाना चाह रहे हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ पे कि भाई इधर 20-25 फार्मर हैं, वो इकट्ठा होके कोई फीड मिल लगाना चाह रहे हैं। मिसाल के तौर पे पेट्स वाले हैं, वो सब इकट्ठे होकर कह रहे हैं यार इंडस्ट्री का सबसे बड़ा हमारा मसला ये कि यहाँ पर ये अगर सॉल्व हो जाए तो हम ये कर लेंगे। तो फिर ज़ाहिर है ये वर्ल्ड बैंक असिस्टेड प्रोजेक्ट है जिसके अंदर हम, मैंने आपको पहले ही बताया कि 650 ग्रुप्स को जो ये फार्मर्स के बनेंगे उनको हमें फंडिंग करनी है। उसमें आप लोगों ने क्या करना है कि आपने अपना कंट्रीब्यूशन 30% जो है अपने अकाउंट में डालना है, बाकी कंट्रीब्यूशन डिपार्टमेंट की तरफ से आएगा। तो ये बहुत अच्छा प्रोग्राम है जो जुलाई से हम स्टार्ट कर रहे हैं इंशाल्लाह। 2 और हमारे प्रोग्राम थे कराची को और खुसूसन पाकिस्तान की सूरतहाल को देखते हुए कि हमारे यहाँ सबसे बड़ी ज्यादती होती है बछड़े के साथ। भैंस गाय यहाँ पे अच्छी लेके आते हैं, फिर वो क्योंकि रेलवे तबाह हो गई वो वापस गाय भैंस जाती नहीं है, तो छोटे बछड़े को हम मार देते हैं और फिर आखिर में बजाय गाय भैंस को हम वापस भेजें जकबाद, शिकारपुर, मुल्तान, व्याड़ी, कहीं पर भी हम उनको वापस नहीं भेजते, हम इधर ही ज़बह कर देते हैं। कुदरत ने ये हमें मौका दिया था कि हमारी जो गाय भैंस है उसके अंदर ये पोटेंशियल है कि वो कम अज़ कम 6 से 7 दफ़ा बछड़े भी दें और 6 से 7 मरतबा दूध दें। हम क्या करते हैं उसे एक दफ़ा दूध लेते हैं। जब एक माँ एक गाय भैंस मरती है तो उसके पोटेंशियल ये होता है कि वो उसके पास 7 उसके बच्चे होते हैं। आमतौर पे 4 फीमेल बनती हैं, 3 मेल बनते हैं। मेल हम गोश्त के लिए थोड़ा बड़ा करके खाते थे और 4 फीमेल में से एक आधी अगर इंतकाल कर गई या बीमारी हो गई या ज़बह हो गई तो 2 कम अज़ कम एक फीमेल के या एक गाय या भैंस मरने के बाद 2 हमें दे के फिर मरती थी। और कुदरत किस तरह से करश्मा था हमारा, ये चल रहा था सिलसिला। फिर हमने ये क्या कि नहीं 6 दफ़ा उनमें से जो दूध लेना है और बछड़े लेने हैं 7 मरतबा, वो हमने लेना छोड़ दिया और हमने एक ही दफ़ा लेके उसके बछड़े को भी ज़बह कर दिया, बाद में उसको भी ज़बह कर दिया। उससे ये है कि बहुत कमी पैदा हो गई। अभी आप देखें जो हमारे फार्मर रहते हैं उनसे पूछ लें, वो बहुत परेशान हैं। आप आज के दौर में भैंस आपको 2.5-3 लाख से नीचे नहीं मिलती, अभी तो 5 की बात हो रही है जैसे आप कह रहे हैं, और गाय भी इस तरह 3-4 लाख से कम नहीं मिलती इंडिजिनस। अब अगर इम्पोर्ट करें गाय तो वो भी उतनी पड़ती है जितनी अपनी पड़ती है। तो जाने ये बहुत लम्हा फिक्र है, दुनिया हमारी तरफ देख रही है और हम अपने हर जानवर को काट के खा जा रहे हैं। उसमें सिंध में हमने 2 प्रोजेक्ट चलाए, एक ये है कि सेव द काफ, कि जितने भी ये आप फार्मर रहते हैं अगर आप चाहें तो 35 मिनिमम काफ लेके आप पालें उसको, और उसका जो खर्चा होगा पालने का तकरीबन उसके ऊपर जो फीडिंग कास्ट आएगी वो 5,000 हम आपको डिपार्टमेंट खुद देगा, आपको रजिस्टर होना है डिपार्टमेंट के साथ। फ्री फैटनिंग अगर वो 6 महीने से ऊपर चला गया उसके बाद आप उसको फैटनिंग करना चाह रहे हैं तो हम चाह रहे थे कि तकरीबन 125 किलो आप वजन ले आए तो हम आपको अपनी तरफ से कुछ सब्सिडी 7,500 से 10,000 रुपये के तरफ उसके जो चारा है उसके बद में आपको दे दें। तो इस तरह 35 से 50 बछड़े आप पाल लें तो उसके ऊपर हम सब्सिडी दे रहे हैं। तो ये 2-3 मुख्तलिफ हमारे प्रोग्राम्स हैं जो सेव द काफ और फेटिंग ऑफ काफ, वो तो चल रहा है, इसमें रजिस्ट्रेशन हो रही है। इसमें सिर्फ एक प्रॉब्लम आ गई है, हम चाह रहे थे कि जिस तरह हम ऑनलाइन इसको लोगों के पास पैसे चले जाए ट्रांसपेरेंट मैनर में, जो हमारे साथ रजिस्टर हो उसने टारगेट अचीव किया उसके वो मोबाइल अकाउंट में पैसे आ जाए, वो जाके कहीं से भी ले लें। उसमें कोई मोबाइल एप्लीकेशन वाला जो है ना, हमने बहुत ज़्यादा बात की, कोई आने के लिए तैयार नहीं है। यू फोन अभी थोड़ा बहुत आया उसमें भी इशू हो रहा है। दोबारा हम परेशान हैं कि भाई फार्मर या तो अपना अकाउंट खोले ताकि हम कैश गवर्नमेंट का पैसा है तो को अकाउंट फार करें, वो मसला है, या फिर हम ऑनलाइन करें तो बस वो पैसे ट्रांसफ़र वाला मसला है, वरना बाकी तो कराची से भी काफ़ी फार्मर्स अभी हमारे साथ रजिस्टर हुए हैं फैटनिंग और सेव द काफ। उसमें आप आगे आएँ और इस प्रोग्राम को कामयाब करें ताकि हम इसको आगे और बेहतर अंदाज से कर सकें। तो मेरी तरफ से यही था, बाकी थैंक यू वेरी मच डॉक्टर नज़ीर हसन कलोड़ो
डीजी सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ एनिमल हेल्थ, बड़ी डिटेल इंसाइट आपने जो कि आपकी एक्टिविटीज़ हैं जो आप इस वक्त हमारे सिंध के स्पेशली फार्मर्स के लिए आप कर रहे हैं, डेप्थ इंसाइट में आपने हमारे ऑडियंस के साथ शेयर किया. थैंक यू वेरी मच. एंड अगेन मे आई रिक्वेस्ट टू आवर नेक्स्ट ऑनरेबल प्रेजेंटर टू बी कंसाइज बिकॉज वी आर टाइम सेंसिटिव. एंड सो आवर नेक्स्ट स्पीकर इज राजा शाह नवाज जजुआ. He is a aquacultural expert. बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि जो तलाबिया फिश को पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाने वाली जो पर्सन है, he is with us on stage. So मैं रिक्वेस्ट करूँगा जंजुआ साहब से कि प्लीज़ क्रिस्प ब्रीफ ऑन एक्वाकल्चर, इसके जो इश्यूज़ हैं और क्या प्रॉस्पेक्ट्स हैं फ्यूचर में पाकिस्तान के लिए. ओवर टू यू जंजुआ साहब. अस्सलाम वालेकुम. शुक्रिया राना साहब. तमाम ऑडियंस को फिशरी के बारे में आपने लफ्ज़ सुना होगा, लेकिन फ़िश फार्मिंग के हवाले से जो कि इन लैंड में की जाती है, इसकी डेवलपमेंट के बारे में शायद इतना ना जानते हों. मैंने पाकिस्तान में आई एम ए पायनियर इन इंट्रोड्यूसिंग तलापिया फिश, ये जो मैंने पिन पहनी होती है, और फ्लोटिंग फीड, क्योंकि पाकिस्तान में फ्लोटिंग फीड नहीं थी, वो टेक्नोलॉजी हमने इंट्रोड्यूस कराई. 2010 से ये प्रोजेक्ट चला था, 2012 से लेके 2019 तक इसको हमने कंप्लीट किया. फिशरी डेवलपमेंट बोर्ड जो कि एक अदारा है नेशनल फूड सिक्योरिटी फेडरल गवर्नमेंट का और एक मोमा है उसका एक अदारा है मैरीन फिशरी डिपार्टमेंट. जो खुशखबरी सुनाना चाहता हूँ वो ये कि पाकिस्तान जब से बना है अभी तक कई कानून ऐसे हैं जिनमें तब्दीली नहीं की गई जो फूड सिक्योरिटी को एड्रेस कर सकें, और कई पॉलिसी हैं जो कि सेक्टर्स के लिए नहीं बनी, जैसे कि नेशनल फिशरीज एंड एक्वाकल्चर पॉलिसी अभी तक नहीं बनी, ड्राफ्ट हुई है. इसी तरह फूड की भी कोई नेशनल पॉलिसी नहीं बनी है. जिस सेक्टर की पॉलिसी नहीं होती वो सेक्टर आगे नहीं बढ़ता. मगर दिसंबर 2024 के अंदर मोमा ने एक पॉलिसी में अमेंडमेंट की और उसमें ऐड किया लफ्ज़ एक्वाकल्चर. एक्वाकल्चर जो कि इन लैंड में आप मछली पालते हैं उसको एक्सपोर्ट करने का प्रोविज़न ही नहीं था. तो खुशखबरी इसलिए बता रहा हूँ कि अब आपका इतना बड़ा प्रोविज़न निकला है कि अब आप जो भी प्रोड्यूस करेंगे फिश फॉर्म के ऊपर, जो भी मछली या श्रिम्प, वो अब एक्सपोर्ट कर सकते हैं. मगर उससे पहले 18 अमेंडमेंट की वजह से कुछ सब्जेक्ट्स प्रोवेंशल हो गए. क्लोड़ा साहब बैठे हैं, वो ज़्यादा जानते हैं इसके बारे में. तो फिशरी भी जो था एक्वाकल्चर फिशरी भी, वो प्रोवेंशल सब्जेक्ट हो गया. अब इनकी कोऑर्डिनेशन फेडरल के साथ, क्योंकि इंटरनेशनल कंप्लाइंस को तो फेडरल गवर्नमेंट देखेगी, अब इनकी भी पॉलिसीज बनाने में भी पिछले दिन, कल और परसों भी FAO ने एक बलूचिस्तान फिशरीज एंड पॉलिसी एंड लेजिस्लेशन के 2 दिन का वर्कशॉप था, तो उसमें भी हेल्प की जा रही है कि प्रोविंसेस अपनी पॉलिसीज बनाएं जो इनलाइंस हो नेशनल लेवल पे. अब उसके अंदर भी, क्योंकि क्लोड़ो साहब, मैं तो पहले ही एक साइंसदान ब्यूरोक्रेट्स देखा है जो कि जर्मनी से वैक्सीन में PhD करके आए थे, तो बायो सिक्योरिटी और बायो सेफ्टी का भी एक अमल है. अब उस तरफ भी हम जा रहे हैं कि फ़िश फॉर्म्स पे और फ़िश की जो प्रोडक्ट प्रोड्यूस होंगी एक्सपोर्ट करने के लिए जो इंटरनेशनल कंप्लाइंस हैं उसको हम कर सकें. अगला फ्यूचर जो है वो फिश फार्मिंग का इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है, उसकी मिसाल ये है कि सुबह अभी जनरल शाही साहब आपसे शेयर करके गए थे एक स्लाइड, एक्वाकल्चर के हवाले से फिशरी को श्रिम की बात की उन्होंने, तो $15 मिलियन हंगेरियन प्रोजेक्ट एक यहाँ आ गया है, $30 मिलियन का जॉइंट वेंचर पाकिस्तान में श्रिम का आ गया है, और $10 मिलियन का एक और है, 3 पाइपलाइन में है. तलापिया की हैचरी प्राइवेट सेक्टर में पहले नहीं थी, 2013 में पहली तलापिया की हैचरी लगी, अब 10 हैचरीज पाकिस्तान में प्राइवेट सेक्टर में हाईटेक हैचरीज लग गई हैं. पंगाशियस फिश जो इंपोर्ट करते थे वियतनाम से, अब पंगाशियस की भी हैचरी पिछले 2 साल से बच्चा प्रोड्यूस कर रही है पाकिस्तान के अंदर ही, हमें इम्पोर्ट नहीं करना. इसी तरह अब जो श्रिम्प हैचरी है, फिशरी डेवलपमेंट बोर्ड डाम में एक हैचरी बना रहा है, लेकिन उससे पहले ही प्राइवेट सेक्टर ने इस साल ही, पिछले साल काम किया था, इस साल ही वो निपलाई मंगवा के PL 12 तक बच्चे को पैदा करके वो फार्मर्स को देंगे. और एक फीड मिल का यहाँ मेंशन किया गया, वो थाई यूनियन के साथ MOU साइन करके उन्होंने पहली श्रिम फीड जो है
वो 15 मार्च से प्रोड्यूस होनी शुरू हो जाएगी। बैंकर्स यहाँ बैठे हैं, बैंकर्स की जो प्रोडक्ट्स की ऑफ़र है, उनके जो इंटरेस्ट और कोलेट्रल वो बात कर रहे थे, सिर्फ मुझे एक इस्लामिक बैंक की अट्रैक्शन नज़र आई है। जो प्रोडक्ट है वो 5% पे 5 से 15 लाख तक दे रहे हैं, वो एक एकड़ के लिए बहुत है। अगर वो एक साल के लिए भी उसको इतना फ़ंड मिल जाए, वो फीड खरीद सके और अपना बच्चा खरीद सके, मछली का पूंग जिसे कहते हैं या श्रिम फॉर्म, तो उसमें उनको काफ़ी मदद मिलेगी। मैं यहाँ आप सब दोस्तों को दरख्वास्त करूँगा कि जो भी आपके दोस्त अहबाब हैं जो एग्रीकल्चर में भी हैं और जो डेयरी फार्मिंग भी कर रहे हैं, लेकिन किसी की भी कोई लैंड बिल्कुल पड़ी हुई है खाली और वो इस्तेमाल नहीं हो रही, आप कहते हैं जी मैं इस पर एग्रीकल्चर नहीं उगा सकता, मैं इस पर भैंस नहीं बांध सकता, तो आप उस लैंड को इस्तेमाल कर सकते हैं, वो छोटा पॉन्ड बनाएं या बड़ा पॉन्ड बनाएं, उस लैंड को फौरन खड्डा खोदिए और एक फ़िश फार्म जो है उसमें छोटा सा बना लीजिए। अब तो बैकयार्ड फिश फार्मिंग का भी कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस हो गया है कि आपके घर में जो किचन वेस्ट जो है वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। 5 टेक्नोलॉजी बता देता हूँ सर मैं अपनी स्पीच गुफ्तगू को वाइंड अप करने से पहले। आपके पास फीड मिल टेक्नोलॉजी आ गई, आपके पास हैचरी टेक्नोलॉजी आ गई, आपके पास कैच कल्चर अब पाकिस्तान में आ गया है। 3,000 केजीज का टारगेट था पंजाब में लगाने का, 1500 फ्लोटिंग केजीज नहर के अंदर और झील के अंदर लगा दिए गए हैं और वो फार्मर्स कर रहे हैं। और सबसे बड़ा जो यूनिट है 150 केजीज वो पंजनत के ऊपर जो है वो लगा है, वो प्राइवेट सेक्टर है सारा, गवर्नमेंट इंटरवेंशन रेगुलेशन में करेगी और पॉलिसी में फैसिलिटेट करेगी, सिर्फ प्राइवेट सेक्टर खुद करेगा। उसके बाद बायोफ्लॉक आपके पास आ गया है, अब हम जा रहे हैं एक्वापॉनिक की तरफ भी जा रहे हैं हम, और प्लस श्रिम्प फार्मिंग की तरफ जा रही है। ये टेक्नोलॉजीज अब पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस हो गई हैं, आप अपनी सहूलत के हिसाब से इसको अडॉप्ट कर सकते हैं। शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच राजा शाह नवाज जंजुआ साहब। मे आई रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिस्टर मुअज्जम मिर्ज़ा, द स्टैंडिंग कमेटी मेंबर ऑफ डेल्फा, मे आई रिक्वेस्ट मिस्टर मुअज्जम मिर्ज़ा टू प्लीज ज्वाइन अस ऑन स्टेज। थैंक यू वेरी मच। Thank you very much, Muazzam sir. So our next speaker is Mr. Ahmed Faisal. He is Senior Vice President, DELFA. And thank you very much, thank you, the members of DELFA and Badr Expo for arranging such a insightful and wonderful seminar on modern trends in agriculture, livestock, fisheries and pets, farming and its issues. सो मैं रिक्वेस्ट करूंगा अहमद फैसल साहब से कि डेल्फा के बारे में क्या आपकी प्रॉस्पेक्ट्स हैं और पूरे इवेंट्स का ओवरव्यू में आपसे रिमार्क्स हमारे ऑनरेबल गेस्ट के साथ प्लीज़। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहले तो सब आप सब लोगों की आमद का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने इस इवेंट को कामयाब बनाया, मौजूद मेहमानों का। अच्छा, हमारे यहाँ जो एग्रीकल्चर के हवाले से बात की जाती है, आपको तो पता है कि 70% आबादी हमारी एग्रीकल्चर से वाबस्ता है किसी न किसी तरह, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं जो फार्मर्स को ग्रो करने में काफ़ी मुश्किलात पेश करती हैं। एक तो अगर आप एग्रीकल्चर को ही ले लें तो उसके अंदर हमारी ज़मीनों का ऑर्गेनिक मैटर दूसरे इलाकों की नस्बत काफ़ी कम है, जिसकी वजह से हमारी प्रोडक्शन काफ़ी कम रहती है, जिसकी वजह से हमारी यील्ड कम आती है। इसी तरह हम अगर जानवरों की बात करें, माल की बात करें, तो वो दूध की वो ब्रीड हमारे पास अब अवेलेबल नहीं हो पाती है या हम उस लेवल पर उसको लेके नहीं आ पाते। उसके लिए हमें ब्रीड डेवलपमेंट के ऊपर हमें अपने फार्मर्स को अवेयरनेस करनी चाहिए, मिसाल के तौर पे कि उसकी जो एवरेज डेली एवरेज प्रोडक्शन है दूध की ऊपर एनिमल बाज़ मुल्कों के अंदर 100-100 लीटर तक चली गई है और हम काफ़ी उससे पीछे हैं। इसी तरह मीट ब्रीड के ऊपर हमारे यहाँ जैसे काम होता है, जैसे कल ब्रिगेडियर साहब भी कह रहे थे कि एक्सपोर्ट के हवाले से मीट हमारी एक्सपोर्ट बहुत अच्छा ही है, हो सकती है, लेकिन उसकी डेवलपमेंट उस वक्त हो सकती है जब हमारे पे से प्राइस कैपिंग हटाई जाए। दूध की प्राइस कैपिंग है, गंदम पर प्राइस कैपिंग है, हर चीज़ के ऊपर प्राइस कैपिंग है, जिसकी वजह से फार्मर जो है वो ग्रो नहीं करने में उसको काफ़ी मुश्किलात पेश आती है। वक्त के साथ साथ जिस तरह से प्राइस कैपिंग का मामला हल होता जाता है तो उसके बाद फार्मर, जाहिर बात है कि और भी लोग कमर्शली लेवल के ऊपर आएंगे। कमर्शल फार्मिंग की बात हो रही है, 1,000 एकड़ पे फार्म प्लॉट बना के दे रहे हैं, तो वो ज़्यादातर तो इस सिनेरियो में जाएंगे कि जो ऑयल सीड्स जो हम इंपोर्ट करते हैं, कुछ 50 अरब डॉलर का हमारा साल का शायद बजट है, जो जिसे हम ऑयल सीड इंपोर्ट करते हैं बाहर से, मलेशिया से, इंडोनेशिया से,
تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے تو یہ شیڈ وائبل ہے ہمارے پاس, لیکن جب تک ہمارے پاس دوسری ٹیکنالوجیز ٹرانسفر نہیں ہوں گی, ہمارے پاس ایلڈ ڈیولپ نہیں ہوگی اور ہمارے پاس ہائبرڈ بیج کی امپورٹ کے اندر اتنی پریشانیاں ہیں پلانٹ پروڈکشن ڈپارٹمنٹ سے. ابھی حال فی الحال میں ایک پلانٹ پروڈکشن ڈپارٹمنٹ سے ایک این او سی کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے, اس میں بھی کوئی مطلب اگر وہ آتا ہے تو ہمارے یہاں مثال کے طور میں آپ کو بتاؤں کہ کوکونٹ کا ہے, جو سری لنکن کوکونٹ ہم استعمال کرتے ہیں سری لنکا سے امپورٹ کر کے, وہ پودا سری لنکا کے اندر ساٹھ میں سے ایک سال میں 50 سے 60 پھل دیتا ہے, اور اللہ کا کرم ایسا ہے کہ پاکستان کا جو علاقہ ہے صحیح علاقہ وہ اتنا زبردست ہے کہ وہی پودا جو سال میں ایک دفعہ پھل دیتا ہے پاکستان میں وہ سال میں 2 دفعہ پھل دیتا ہے. اتنی زبردست ہماری موسم ہے, ہم اسی بیلٹ کے اوپر واقع ہیں کہ ہم ایسی ٹیکنالوجی, لیکن وہ بات ہے کہ اس کی ٹیکنالوجی کو ہم امپورٹ نہیں کر سکتے, اس کے لیے ہمیں پرمٹ نہیں ملتا کہ ہم وہ ٹیکنالوجی یہاں پہ لا سکیں. وہی ایلڈ کے اندر, دودھ کے اندر, پلانٹیشن کے اندر, ٹیشو کلچر پہ ہمارے یہاں یہ کام ہو رہا ہے. 10 ارب ڈالر کے ہم لوگ آلو کے بیج امپورٹ کر لیتے ہیں, وہ کام ہم یہاں پہ کر سکتے ہیں. اگر ٹیشو کلچر کے تحت ہم آلو کے بیج یہاں امپورٹ کر لیں تو ہمارا 10 ارب ڈالر کے جو بیج ہم امپورٹ کرتے ہیں اس میں کمی لائی جا سکتی ہے. آئل سیڈ پہ کام کریں تو آئل سیڈ کی کمی لا سکتی ہے. لینڈ ہمارے پاس موجود ہے, وسائل موجود ہیں, ٹیکنالوجی جو ہے ہمیں وہ ٹرانسفر کرنی ہے اپنے لوگوں کو. بس یہ ایک ہمارا ڈیلفا کا ایک مین فوکس ہے. تھینک یو ویری مچ احمد فیصل صاحب. ریئل جو ایشوز اسپیشلی جو ڈیلفا اور اس کے ممبرز اور اس پوری کمیونٹی کے ہیں وہ آپ نے یہاں پہ ہمارے ساتھ شیئر کیے. ناؤ اوور ٹو آور لاسٹ اسپیکر, ہی از آلسو دی اسٹینڈنگ کمیٹی ممبر آف ڈیلفا, مسٹر معظم مرزا. اینڈ اوور ٹو یو مسٹر معظم مرزا فار یور لاسٹ ریمارکس ان دس پینل ڈسکشن. ہلو جی, السلام علیکم. دیکھیں جی, میرا تعلق بینکنگ انڈسٹری سے بھی ہے اینڈ آئی لیوڈ ان سعودی عربیہ فار ایٹ لیسٹ 25 ایئرس. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ایگریکلچرل سیکٹر میں بہت کام ہونے کی ضرورت ہے, ہم بہت پیچھے ہیں. کہتے تو ہم یہ تھے کہ ہماری جو ایگریکلچر ہے ہماری بیک بون ہے, لیکن اب آپ آ کے ہم نے جو چیزیں دیکھی ہیں وہ یہ ہے کہ ہم دنیا سے بہت باہر ہیں. دنیا کے بہت سارے ممالک میں گزرا ہوں, انفارچونیٹلی میں سچ بات ہی کہتا ہوں, بہت پیچھے ہے ہمارا پاکستان. ابھی جتنے بھی اسپیکرس کو ہم نے آج اس پریزنٹیشن میں سنا ہے اس میں بہت سارے پرومیننٹ بینکرس بھی تھے, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ یہ تمام چیزیں بہت زیادہ سپورٹیو ہیں ہماری مارکیٹ کو اوپر لے کے جانے کے لیے. انہوں نے بہت ساری باتیں کریں اور بات ان کی آ کے کولیٹرل پہ ختم ہوتی ہے. بھائی اگر کولیٹرل کسی کے پاس ہوگا تو وہ ہاف کولیٹرل بیچ کے بھی اپنا کام کر سکتا ہے اگر زمین کسی کے پاس ہے. تو یہاں پر بات ہونی چاہیے ایکویلیٹی کی, یعنی اگر آپ کو لون بھی بینک کوئی دے رہا ہے تو اس کی ٹرمز اتنی ہونی چاہیے کہ وہ ایک پریمیچیور انویسٹمنٹ کی طرف جائے, نہ کہ کولیٹرلائزڈ لونز کی طرف جائے. انٹرسٹ تو بات کی بات ہے, پہلے اس کو لون ملنا, ڈاکومنٹیشن. ہم ان ایجوکیٹڈ انلٹریٹ سیکٹر کی بات کر رہے ہیں, اس کو بینکوں کو خود چاہیے کہ وہ جا کے ان کو سمجھائے اور ان کو ایسی ٹرمز پہ لون دے جہاں پر جا کے وہ اپنا کام کر سکیں. کہ دیکھیں, ابھی ہم آپ کو ایک ایگزامپل دیتے ہیں. ڈیلفا کے تھرو ہماری جو یہ پوری کیٹل مارکیٹ تھی جو فیٹننگ کی تھی, بیسکلی یہ ان ڈاکومنٹڈ مارکیٹ تھی. ہم نے ڈیلفا کی ایک کوڈ آف کنڈکٹ بنایا جس کے اندر ہم نے ایگریمنٹ بھی سائن کرائے, ڈاؤن پیمنٹ کا بھی کانسیپٹ رکھا اور کریڈٹ ٹرمز کو لمٹ کرا. آج آپ جا کے دیکھیں, میں بینکوں کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ ذرا اس کوڈ آف کنڈکٹ کو بھی دیکھ لو جو کہ ڈیلفا نے کیا. آج 3-3.5 مہینے ہمیں کوڈ آف کنڈکٹ کو لانچ کیے ہوئے ہو گئے الحمدللہ, اور ہمارے ساتھ ایٹ لیسٹ 270 odd فارمرز کھڑے ہیں. تو میں پھر یہی کہتا ہوں کہ یہ فارمرز کا ٹرسٹ تھا جو ڈیلفا کے اوپر انہوں نے اعتماد کیا اور یہ سائن کرا. تو میرے خیال سے یہ ایک بہت بڑا بینچ مارک ہے ڈاکومنٹیشن آف اکنامی کے لیے, اور ایگریکلچر بیسڈ جو بھی ساری چیزیں ہیں جو ہم کرتے رہتے ہیں, چاہے اس میں فش فارمنگ ہو, چاہے پولٹری ہو, چاہے کیٹل فیٹننگ ہو, چاہے ڈیری ہو, چاہے گروتھ ریلیٹڈ پروڈکٹس ہوں. تو ہمیں یہ چاہیے
ہمارے بینکس کو یہ چاہیے کہ اور اسٹیٹ بینک کو یہ چاہیے, ابھی میں اسٹیٹ بینک والے جو صاحب تھے ان کی بھی باتیں میں نے آج سنی, تو وہ بیسکلی ایک گورننس کا ادارہ آ کے جو ہے وہ چیزیں ہمیں اگر یہ چھوٹی چھوٹی بتائے گا کہ یار یہ پرابلمز ہیں تو دے ہیو ٹو فائنڈ دا سولوشن فار دیئر پرابلمز رادر دین یو نو ٹیلنگ اس کہ یار ہمیں یہ کرنا چاہیے. تو باتیں تو خیر بہت ساری ہیں کرنے کے لیے, لیکن ان سب چیزوں کو کرنے کے لیے اور ایک پیج کے اوپر لانے کے لیے ہم سب کو ساتھ مل کے بیٹھنا پڑے گا. جب تک یہ ساتھ مل کے کوئی پروڈکٹ نہیں بنے گی, اور اس کی ایک دو پروڈکٹ نہیں کیونکہ میں فائنینشیل سیکٹر کا آدمی ہوں, اس کی آپ کو 7 یا 8 پروڈکٹس بنانی پڑیں گی. میں ایڈوائزری رول میں بہت ساری جگہوں کے اوپر رہا ہوں, لیکن ہمیں اگر ہمارے پاس پروڈکٹس نہیں ہوں گی اور پروڈکٹ میں سے آپ کولیٹرل نہیں نکالیں گے تب تک یہ کام ہو نہیں سکتا. تھینک یو ویری مچ.
Thank you.